Perfect. So class, welcome back. So welcome to the 38th day of the summer school. So today we are going to start hands-on practice on Thinkercad and IoT. So today we will cover 5 projects. Along with these, 2 projects are self-learning, jo aapko khud karne hain. And also there is a hackathon. So please explore. And the deadline is 17 July morning 8 a.m. So let's start the today's session. Anjala. Yes, sir. Okay, thank you, sir. Okay, so good afternoon, class. I am Anjala Mehto, and sir already says that in today's lecture, we will discuss about some of the IoT projects using the Tinkercad. Okay, so these are the simple IoT projects. Then we will go with some complex or some advanced IoT projects. Starting with, we will start with simple blinking of a LED. LED ko kaise blink karna hai, wo dekhenge. Then after that, hum thode advanced projects bhi karenge. So IoT hands-on projects with Tinkercad. Okay, so today's topics are introduction to Tinkercad, then the components of Tinkercad, and some hands-on, or we can say some mini projects with Tinkercad. So basically, what is Tinkercad? As we have already discussed a simulator in the last lecture, which is the VOPC, so which is basically for NodeMCU and the ESP32, and we can say Raspberry Pi. But if we are talking about the Arduino Uno or Arduino hardware, so there is a very good simulator which is known as the Tinkercad, or yahan par you can easily make your IoT projects, beginner IoT projects, jo ki hum Arduino pe start karte hain. Uske baad aap log VOPC ko bhi explore kar sakte hain, kyunki wahan par aapko advanced cheeze milengi, like Raspberry Pi, how you can simulate Raspberry Pi, how you can simulate ESP32, and like this. So in this Tinkercad, it is a very online platform for designing and simulating IoT projects. So this is the link, tinkercad.com. So you have to go with this tinkercad.com right now and just create your account. आप लोगों को अकाउंट क्रिएट करना है. यहाँ पर किसी का माइक ऑन है, प्लीज माइक ऑफ कर लीजिए. यस, लॉग इन किया आप लोगों ने और एक अकाउंट क्रिएट कर लिया, आई गेस tinkercad.com. just create an account, then we will start with some simple projects like blinking of LED. Tinkercad.com, just sign up and create an account. Okay, so jab tak aap log sign up kar rahe hain, just simple components kaun kaun se hain Tinkercad ke, just sign up kar lijiye aap log. I am giving you 2 to 3 minutes for sign up. Yes, done. Account create ho gaya, so please bata dijiye koi bhi jisne account create kar liya hai. So we can proceed for next slide. Yes, there is some answers here. Yes, yes, yes. Okay, okay, good, fine. So next is
before starting with this Tinkercad or before starting with some of the projects, what are the components in the Tinkercads? So first is the IoT component. So in this IoT component, there is a microcontroller like Arduino based boards for controlling IoT devices. This basically this Tinkercad is for Arduino only. तो यहाँ पर हम जो भी प्रोजेक्ट्स अभी देखेंगे आर्डिनो बेस देखेंगे फाइन. तो यहाँ पर माइक्रोकंट्रोलर जो है वो आर्डिनो है. देन सेंसर्स वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अ लॉट ऑफ सेंसर्स इन द प्रीवियस क्लास. सो देयर इज टेम्परेचर सेंसर, ह्यूमिडिटी सेंसर, मोशन सेंसर, गैस सेंसर एंड ऑल द अदर सेंसर्स. देन डिफरेंट फ्रॉम द आईओटी कंपोनेंट्स देयर इज सम अदर कंपोनेंट्स ऑल्सो इन द टिंकरकैड. सो फर्स्ट इज द ब्रेडबोर्ड. So basically what is breadboard? It is also called as plug board and it is used for building the temporary circuits. Okay. So if you want to do some temporary circuit, so aapke paas mein ek breadboard hoga. Main abhi batati hu next mein ki kaisa dikhta hai wo breadboard. Then you can plug your component in that particular breadboard. So that's why it is also called as plug block. Okay. Wahan par aapke jo bhi components hai, like aapka Arduino hai, सेंसर्स हैं, देन एलईडी है या फिर रजिस्टर्स है, ये सारी चीजें आप यहाँ पर प्लग कर सकते हैं. प्लग करने के बाद में उनसे जो भी वर्क है वो परफॉर्म होगा. देन यू कैन ऑल्सो यूज दिस ब्रेडबोर्ड इन द नेक्स्ट प्रोजेक्ट. फाइन. देन एलईडी, लाइट इमिटिंग डायोड, रजिस्टर्स होते हैं यहाँ पर, देन कैपेसिटर होते हैं, और भी बहुत सारे कंपोनेंट होंगे, ठीक है, जिनका हम यूज करेंगे अपने प्रोजेक्ट्स में. सो दिस इज आर्डिनो, आर्डिनो यूनो. तो यहाँ पर आप लोग यू कैन इजिली सी देर इज सम पिंस एंड देर इज ऑल्सो सम पिंस. सो इन दी हेयर दीज आर कॉल्ड द डिजिटल पिन टू कनेक्ट द आउटपुट. सो इफ यू वॉन्ट टू शो द आउटपुट लाइक द एलईडी आउटपुट, एलसीडी आउटपुट एंड ऑल द अदर आउटपुट्स, तो आपको यहाँ पर आपके आउटपुट कंपोनेंट्स को कनेक्ट करना होगा. इट इज फ्रॉम 1 to 13 ऑलमोस्ट यहाँ पर पिंस होती हैं. देन हेयर at the bottom there is analog pin to connect the inputs. So if you are having some inputs like sensor, like another inputs, so you can plug that particular inputs here. And these are the power supply buttons. You can see 3 volt power supply, 5 volt power supply, and there is some ground power supply. So this is the microcontroller 80 Mega 328, which is the Arduino microcontroller. यहाँ पर आपको दिखेगा. Then हम यदि और थोड़ा सा आगे जाएंगे तो हमको पावर जैक दिखेगा to give power to the Arduino. Arduino को पावर देने के लिए यहाँ पर पावर जैक भी होता है. Then this is the USB port to upload the program. यहाँ पर USB port होता है. You can easily connect this USB port to your system, like your computer, your laptop, and you can easily upload the program. Then this is the reset button. If you want to reset your Arduino, then you have to just press this button. So your Arduino will be reset. So this is the basic structure. So यदि हम कभी भी कोई input component connect करते हैं तो हमें ये वाले pins use करने पड़ेंगे. यदि हम input करते हैं तो हमें ये bottom pins use करने पड़ेंगे, और यदि output के लिए जाते हैं components के लिए तो ये जो upper side में जो pins दिख रहे हैं वो हम वहां पर connection करना पड़ेगा. ठीक. अब हम ब्रेडबोर्ड की बात करते हैं तो ब्रेडबोर्ड कुछ इस तरीके से आपको देखेगा. व्हाइट कलर का आपको ब्रेडबोर्ड दिखेगा. यहाँ पे कुछ होल्स दिखेंगे आपको, ठीक है. सो रेक्टेंगल है, आपको दिख रहा है, प्रॉपर रेक्टेंगल भी आता है, स्क्वायर में भी आता है, स्मॉल है, फिर बिग साइज का लाइक दिस. तो यहाँ पर आपको ब्रेडबोर्ड दिख रहा है. अब ये ब्रेडबोर्ड होता क्या है? व्हाइट आपका रेक्टेंगल बोर्ड होता है जिसमें स्मॉल एम्बेडेड होल्स होते हैं जो कि आपके इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट को इंसर्ट करने के लिए यूज किया जाता है. देन commonly used in electronic projects, obviously easily fit the component by plugging there and terminal into the board. ठीक है, simply आप अपने component यहाँ पे डाल सकते हैं. provide temporary prototype, यहाँ पर आप temporary कुछ भी अपना prototype बना सकते हैं, reuse कर सकते हैं इसको second project में भी, और ये inexpensive होता है, इतना महंगा नहीं होगा जहाँ पर आपको ज्यादा पैसे खर्च करने पड़े. then यदि breadboard की बात करें तो हम कैसे इसमें connection को enable करेंगे? तो यहाँ पर आप ब्रेडबोर्ड देखेंगे. हेयर एट द टॉप एंड एट द बॉटम द पिंस, और वी कैन से द होल्स आर कनेक्टेड इन द हॉरिजॉन्टल फैशन. ओके, तो यहाँ पर हॉरिजॉन्टली कनेक्ट होते हैं, लेकिन जो मिडिल पार्ट होगा वहां पर आपका जो भी पावर सप्लाई जाएगा या आप कंपोनेंट कनेक्ट करते हैं तो वर्टिकली आपको
देख के करेक्ट करना पड़ेगा. सो द टॉप एंड द बॉटम होल्स ऑफ अ रो इन अ ब्रेडबोर्ड आर कनेक्टेड हॉरिजॉन्टली लाइक दिस. यहाँ पर आप येलो लाइन से देख सक रहे हैं. एंड द सेंटर पार्ट इज कनेक्टेड वर्टिकली. ठीक है, तो यहाँ पर वर्टिकल सप्लाई होता है, जो भी आपका करंट जाएगा या सिग्नल्स जाएंगे, और जो टॉप और बॉटम होगा उस पर हॉरिजॉन्टल सप्लाई होगा. फाइन. तो कनेक्शन सेटअप थ्रू अ ब्रेडबोर्ड, कैसे आप कनेक्शन सेटअप करेंगे? प्लग इन द टू टर्मिनल ऑफ द, सपोज वी आर हैविंग अ एलईडी. अब यदि हमारे पास में एक एलईडी है और उस एलईडी को हम सिंपली ब्लिंक करना चाहते हैं आपके ब्रेडबोर्ड से, तो उसको कैसे ब्लिंक करेंगे? ठीक है, सो आई थिंक आप लोगों ने लॉग इन कर लिया होगा टिंकर कैट पे, यस और नो? तो हम सिंपल, ये वाला सिंपल प्रोजेक्ट देख रहे हैं. और इस सिंपल प्रोजेक्ट में आप क्या करोगे, आपको सिंपली करना है टिंकर कैट. गो टू टिंकर कैट. फाइन. अब इन दिस टिंकर कैट आप लोगों ने लॉग इन कर लिया है, तो आप लोगों को कुछ इस तरीके का अपना होम पेज दिख रहा होगा. यस, ओके. सो गो टू हेयर क्रिएट. ओके, सो इन दिस क्रिएट यू हैव टू गो टू सर्किट. ठीक है, आप 3D डिजाइन भी कर सकते हैं, ये हमारे फिलहाल हमारे काम का नहीं है. सो वी हैव टू क्लिक ऑन सर्किट. ओके, अब जैसे ही आपने सर्किट पे क्लिक किया, सो यू विल बी हेयर. ओके, सो ये आपको पूरा डैशबोर्ड दिख रहा है, यहाँ पर आप अपना काम करेंगे. फाइन. सो स्टार्टिंग विद द राइट हैंड साइड, यू कैन ईजिली सी सम ऑफ द कंपोनेंट्स एंड यू कैन ईजिली एक्सप्लोर दीज कंपोनेंट. हेयर इट इज अ बटन एंड यू कैन ईजिली सर्च फॉर लाइक रजिस्टर, वॉट द रजिस्टर विल डू. तो देयर इज द डिस्क्रिप्शन, रजिस्टर क्या करेगा, एलईडी क्या करता है, देन पुश बटन क्या करेगा, पोटेंशियोमीटर क्या करेगा, कैपेसिटर, सबकी वर्किंग आप लोग इजीली देख सकते हैं. सारी की सारी चीजें, आर्डिनो है बोर्ड, उसके बारे में लिखा हुआ है, डीसी मोटर के बारे में लिखा हुआ है, डिफरेंट सेंसर्स हैं, उन सेंसर्स के बारे में लिखा होगा, डायोड है, फोटो रजिस्टर सेंसर है, दैन सॉइल मॉइस्चर सेंसर है, अल्ट्रासोनिक सेंसर है, PR मोशन सेंसर है, पाइजो है, दिस इज अ बजर, देन टेम्परेचर सेंसर है, LMP36. ओके, सो यहाँ पर जो है आपके सारे कंपोनेंट आपको मिलेंगे. देन यू कैन ऑल्सो सर्च फ्रॉम हेयर बेसिक कंपोनेंट, ऑल कंपोनेंट लाइक दिस. यू कैन ईजी गो विद दीज एंड यू हैव टू जस्ट, इफ यू वॉन्ट टू यूज दिस पर्टिकुलर कंपोनेंट, देन यू हैव टू जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप हेयर. ओके, एंड इट विल शो द नेम ऑफ दिस पर्टिकुलर रजिस्टर. सो नेम यू कैन चेंज द नेम, लाइक आई एम राइटिंग RES1. ओके, तो जब हम कोड करेंगे तो वहां पर इसका नाम हम RES1 से रेफर करेंगे. देन यू कैन ऑल्सो चेंज द रेजिस्टेंस, लाइक ओम में हमें करना है, हम इसका रेजिस्टेंस चेंज कर सकते हैं, 220 वोल्ट ओम कर दिया हमने. फाइन. ऐसे ही कैपेसिटर है, इसके बाद में यदि हमें ब्रेडबोर्ड लाना है, सपोज राइट नाउ हमें क्या करना है, एलईडी को ब्लिंक करना है. ठीक है, सो वॉट वी नीड फॉर दिस पर्टिकुलर स्मॉल प्रोजेक्ट, वी नीड अ ब्रेडबोर्ड. ओके, सो जस्ट गो विद द ब्रेडबोर्ड. This is the breadboard. You have to click on it and this breadboard is here. Okay. So name may be one. You can easily go with one. There is no issue. Okay. Then this is the breadboard. Okay. Now next is you want LED. LED. So here is the LED. Okay. You have to just click on it and you can use this LED like this. Okay, you can also change this, the name of the LED. Maybe you can write LED1 like this, and you can also change the color of this particular LED. You can see here, this is the LED. You can place the LED in the we can say the middle part of this breadboard, and these part, or we can say the top and the down part, is for the power supply, the negative power supply and the positive power supply. Okay, so LED1, you can also change the color of this LED. Maybe you can go with the green color. Okay, so you are having here with the LED. Then what you want, if you want to blink this particular LED, then you want the power supply. Then battery, search for battery. Power supply or battery. Okay, so go with this 9-volt battery. This is the battery. Okay, you can also rotate this battery with this symbol. Okay, अभी ये horizontally है, यदि आप इसको vertically place करना चाहते हैं, you can easily go with this, and you can also
drag here this battery. You can also give the name battery like battery bun or B1 करके आप इसको नाम भी दे सकते हैं. Fine. अब हमें क्या करना है, we have to connect this battery with this LED. ठीक है, जब हम इससे कनेक्ट कर देंगे तो ये इजिली क्या हो जाएगा, ब्लिंक करने लगेगा. फाइन. अब यहाँ पर LED के साथ में एक और चीज होती है कि इसके दो आपको पिन्स दिख रहे हैं. दिस इज कॉल्ड द कैथोड पिन विच इज द नेगेटिव साइड एंड दिस इज द एनोड पिन विच इज द पॉजिटिव साइड. ठीक है, तो जो थोड़ा सा आपको ट्रिल दिखेगा दैट इज द एनोड, जो कि थोड़ा सा आपको छोटा भी दिख रहा है एज कम्पेयर टू द कैथोड. ठीक है, तो दिस इज कैथोड विच इज द नेगेटिव साइड, दिस इज एनोड विच इज द पॉजिटिव साइड. ओके, सो गो विद दिस. You can easily connect this like here you can see we have already created the circuit. So this is the positive and the negative. You can easily connect with this circuit. Okay, so here this is positive, so you have to connect this with the positive side. You have to just drag and drop it, then this is the positive side, so you have to connect this with the positive one, and this positive is what, this side. Okay, you can also change the color of your wires like green, black, whatever you want. Okay, and the negative side, so you have to go with this negative side and you have to connect this with the negative. Okay, यदि आप इस particular hole पे connect करते हैं तो vertically इसमें पूरा की पूरा जो voltage है वो आपका negative ही जाएगा. That's why इसका negative side है और इसी पे हमने vertically यहाँ पर ये प्लेस किया हुआ है. फाइन. एंड यू कैन ऑल्सो चेंज दिस कलर ऑफ द नेगेटिव वायर टू द रेड. आपको अलग अलग आइडेंटिफाई हो जाए कि कौन सा पॉजिटिव है कौन सा रेड नेगेटिव है, देन यू कैन इजिली डू विद दिस. ओके, सो नाउ हाउ यू कैन ब्लिंक इट, सिंपली स्टार्ट द सिमुलेशन. ओके, अब यहाँ पर आपका जो है यहाँ पर आपको कुछ वार्निंग दिख रहा है. करंट थ्रू द एलईडी इज 915 मिली एम्पियर वाइल एब्सोल्यूट मैक्सिमम इज द 20.0 मिली एम्पियर. तो यहाँ पर जो आपका 9 वोल्ट का बैटरी है उसके वजह से यहाँ पर कितना करंट जा रहा है, 915 मिली एम्पियर, जबकि इसका लिमिट ही कितना है 20 मिली एम्पियर का. ठीक है, 20 मिली एम्पियर का. अब यहाँ पर यदि इस तरीके का कुछ चीज होती है तो आप लोगों के पास कोई सोल्यूशन है, आप यहाँ पर रजिस्टर यूज कर सकते हैं. रजिस्टर यूज करिए और ओके, रजिस्टर आप लोग पर्टिकुलर यूज करिए. इसको हम हटा देते हैं, डिलीट करते हैं, यहाँ पर इस साइड पर रजिस्टर लगाते हैं. ओके, एंड इस पॉजिटिव साइड को यहां से कनेक्ट करते हैं. देन आपका जो प्रॉब्लम आ रहा था वो प्रॉब्लम रिजोल्व हो जाएगा. एंड इसको हम ग्रीन कर सकते हैं, ग्रीन या ब्लैक कलर कर सकते हैं. देन स्टार्ट सिमुलेशन. ओके, find there is also some problem, you have to go with this negative side. This is the negative and you can also change the resistance of this resistor to 20 ohm. And you have to just connect this. This is the negative side. Okay, so you have to connect this negative and this is the positive side. So we have to connect with this positive side. Okay, so अभी यहाँ पर थोड़ा सा आप इसको resistor के resistance को आप यदि यहाँ पर कम या ज्यादा करेंगे तो आपका properly रेजिस्टेंस एक मिनट, जस्ट ब्रेक फॉर 2 मिनट्स.
ओके सो आप इसके रेजिस्टेंस को चेक करके और थोड़ा सा कैलकुलेशन करके इसके पावर को और इसके करंट को मैनेज करके ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर भी 9 वोल्ट का बैटरी है, थोड़ा सा कैलकुलेशन करना पड़ेगा, उसके हिसाब से आप यहाँ पर प्रॉपरली निकाल पाएंगे कि कितना आपको यहाँ पर रेजिस्टेंस सेट करना है ताकि आपका जो एलईडी है उसमें जो करंट है वो ज्यादा ना जाए। तो ये आप कैलकुलेट करके इसको सेट कर लीजिएगा तो आपका एलईडी प्रॉपरली ब्लिंक करने लगेगा, यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है, यहाँ पर अभी इसमें करंट ज्यादा जा रहा है तो उसको आपको थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा। फाइन, सो दिस इज द फर्स्ट और दिस स्मॉल वी कैन से द प्रोजेक्ट। ओके, सो आपको करना क्या था, एलईडी को कनेक्ट करना था, देन आपको वायर्स यूज करके इस एलईडी को ब्लिंक करना था विद द हेल्प ऑफ दिस बैटरी। ओके, सो लेट्स स्टार्ट विद सम प्रोजेक्ट्स ऑफ द टिंकर कैट। यहाँ पर हम प्रोजेक्ट्स देख रहे हैं, पहला है आपका, आपने लॉगिन कर लिया है तो फर्स्ट प्रोजेक्ट है आपका ब्लिंकिंग अ एलईडी ऑन द ब्रेडबोर्ड बट यूजिंग दी आर्डिनो। आर्डिनो का यूज करके आपको यहाँ पर क्या करना है, आपका एलईडी ब्लिंक करना है। अभी हमने सिंपल बैटरी लेके एलईडी ब्लिंक किया था बट मैं आपको बहुत सिंपल बता रही हूँ, यहाँ पर आपको आर्डिनो यूज करना है। आर्डिनो को यूज करके आपको एलईडी को ब्लिंक करना है। अब यहाँ पर यदि हमने वी आर यूजिंग दी आर्डिनो, यदि आर्डिनो हम यूज कर रहे हैं तो वी विल गो विद द प्रोग्रामिंग पार्ट आल्सो। ठीक है, तो प्रोग्रामिंग भी हमें यहाँ पर करनी पड़ेगी, C++ का प्रोग्राम है तो आपको सिंपली ब्लिंक करने के लिए यूज करना पड़ेगा, वो मैं बताती हूँ कैसे यूज करना है। फाइन, सो यहाँ पर कॉम्पोनेंट कौन कौन से चाहिए होंगे आपको, आर्डिनो, देन ब्रेडबोर्ड, एलईडी क्योंकि हमें एलईडी ब्लिंक करना है, देन रजिस्टर क्योंकि जो एलईडी में यदि ज्यादा करंट चला जाएगा तो ऑब्वियसली यदि आप लोग हार्डवेयर पे प्रॉपर हार्डवेयर पे काम करोगे तो आपका एलईडी खराब हो सकता है या काम नहीं करेगा। बट यहाँ पर भी हम थोड़े से अपने प्रैक्टिस में लाएंगे कि जब भी आप एलईडी यूज कर रहे हो तो उसके साथ में रजिस्टर आप इजिली यूज करें ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो और आपका एलईडी खराब ना हो जब आप हार्डवेयर पार्ट पे जाएं तो। फाइन, अब नेक्स्ट आपका है कि स्टेप वन, अब कैसे आपको बनाना है क्योंकि आपके पास में अभी आर्डिनो भी आ गया, आपके पास सिंपल बैटरी तो है नहीं कि आपने बैटरी से कनेक्ट किया और आपने एलईडी को ऑन कर लिया। ठीक है, तो आपको क्या करना है, स्टेप वन है डिजाइनिंग दी आईओटी सर्किट। आईओटी सर्किट जैसे अभी मैंने आपको डिजाइन करना बताया वैसे ही डिजाइन करना है, बस उसमें बैटरी की जगह पर यू हैव टू यूज दी आर्डिनो। ओके, तो स्टेप वन डिजाइनिंग दी आईओटी कंपोनेंट, देन स्टेप टू इज प्रोग्रामिंग द माइक्रो कंट्रोलर। जो आपका आर्डिनो है उसको हमें प्रोग्राम करना पड़ेगा। नेक्स्ट इज सिमुलेशन और वी कैन से सिमुलेटिंग द प्रोजेक्ट एंड टेस्टिंग ऑफ द प्रोजेक्ट। ओके, सो ऑब्वियसली जब प्रोग्राम कर लिया है तो आपको उसको सिमुलेट करना पड़ेगा और यदि इसमें कोई प्रॉब्लम है तो उसको देखना पड़ेगा, उसको एरर को रिजोल्व करना पड़ेगा। ठीक है, तो स्टेप वन में हम सिंपली यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ, दिस इज द आर्डिनो। अब चलते हैं हम लोग वापस आर्डिनो साइट पर ही, जहां पर टिंकर कैट पर यू हैव टू गो विद दिस टिंकर कैट एंड यू हैव टू स्टार्ट। जस्ट रिमूव दिस बैटरी, रिमूव इट। ओके, बाकी कंपोनेंट हम एज इट इज यूज कर सकते हैं। सो यू हैव टू सर्च फॉर आर्डिनो। ओके, आर्डिनो you have to just use this Arduino drag and drop. Okay, and breadboard है, आप इसको थोड़ा सा इधर कर लीजिए। Fine, अब like there is a LED, we have give the name of LED, LED 1 and green color and this is the register जो कि हमने अभी use किया है। Okay, so just you have to go with this Arduino, there is ground and there is the 5 volt voltage, like 5 volt, this is the 3.5 volt, this is the 5 volt and ground. So this ground is nothing but you have to connect this ground with the negative side of your breadboard. Okay, so negative is what, here this is the negative, yahan se aap logon ne connect kar diya. ओके, सो ये जो ग्राउंड से आपने नेगेटिव कनेक्ट किया है, पूरा की पूरा ये जो आपको दिख रही है रो, इस पूरे रो में आपको नेगेटिव सिग्नल मिलेगा या नेगेटिव करंट मिलेगा। ओके, देन पॉजिटिव 5 वोल्ट गो विद दिस एंड यू हैव टू कनेक्ट दिस पॉजिटिव 5 वोल्ट विद द पॉजिटिव साइड ऑफ योर ब्रेडबोर्ड।
okay, you can change the color. Suppose negative ke liye I am using red color, and for positive I am using green, or maybe I am using black color. Okay, so this is okay. Now this is your cathode side. This is your cathode side of your LED, and this is anode side. So you have to connect this cathode side with the negative side and positive side with the this side. Okay, so you can easily see here, जो कि हम लोगों ने already बनाया हुआ है, उसी को मैं फिर से बना रही हूँ. यहाँ पर भी कनेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पर भी पॉइंट्स होते हैं. ओके, सो दिस इज द पॉजिटिव नेगेटिव एंड नेगेटिव साइड. यूज अ टू कनेक्ट द नेगेटिव साइड विद द ग्राउंड यू हैव टू यूज अ रेजिस्टर. जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप हियर एंड ओके. ये जो पूरा की पूरा आपका वर्टिकल होगा कॉलम या वर्टिकल जो आपको दिख रहा है, इसमें एक जैसा ही करंट जाएगा. हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया. देन दिस नेगेटिव, नेगेटिव के लिए यू हैव टू जस्ट ड्रॉ लाइन एंड दिस इज नेगेटिव, दिस इज नेगेटिव. चेंज द कलर. ओके, नाउ यू हैव टू ब्लिंक द एलईडी यूजिंग द आर्डिनो. ओके, सो यू हैव टू, दिस इज द एक्चुअली आउटपुट फॉर आवर प्रोजेक्ट. क्योंकि हमें क्या करना है, एलईडी को ब्लिंक करना है, मतलब ये आउटपुट साइड हुआ. तो आपको इसके एक साइड को जो कि पॉजिटिव है, उसे कहाँ कनेक्ट करना पड़ेगा, ये आउटपुट पिंस पर. ठीक है, आउटपुट पिंस पर. तो यहाँ से आप कितने सारे आउटपुट पिंस देख रहे हैं, आप कहीं भी कनेक्ट कर सकते हैं. सपोज मैं 13 पे कनेक्ट कर रही हूँ. ओके, सो दिस इज, यहाँ पर आपने कनेक्ट किया, इसका आप कलर चेंज कर सकते हैं. सपोज ये आर्डिनो से कनेक्शन है, इसलिए हम इसको ऑरेंज कर देते हैं. ठीक है, अब दिस इज द सर्किट, सर्किट इज रेडी. सो यू कैन ऑल्सो डाउनलोड दिस सर्किट. ओके, क्योंकि मैंने आपको जो प्रोजेक्ट्स दिए हैं कंप्लीट करने के लिए, मैं लास्ट में दूंगी दो प्रोजेक्ट कंप्लीट करने के लिए, तो वहां पर मैं आपसे कोड मांग रही हूँ C++ का, और ये डायग्राम मांग रही हूँ. तो इसको कैसे डाउनलोड करना है, क्लिक हियर सेंड टू एंड यू हैव टू डाउनलोड इट. इसको आप सिंपली डाउनलोड करेंगे, यहाँ पर आपका PNG में डाउनलोड हो जाएगा. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका कैसे डाउनलोड हुआ है. जस्ट गो विद दिस, सर्किट आपका डाउनलोड हो गया, नो इश्यू. ओके, फाइन. एंड हियर इज सम ऑप्शन ऑल्सो, दिस विल शो योर सर्किट. This will show the pin diagram. Pin diagram, यदि आप लोगों ने electronics या electrical पढ़ा हो, वहाँ पे pin diagram चलता था, ये pin diagram है. Then this is the list of components जो आपकी आपके project में use हुआ है. आपने LED use की है, एक use की है, green color की LED है. Then आपने Arduino use किया है, आपने 1 kilo ohm का resistor use किया है. तो ये सारी information है. ठीक है, तो यहाँ पर आप explore कर सकते हैं. इसका हम लोग अभी resistance change कर देते हैं 220 किलो ओम से, सिर्फ ओम पे कनेक्ट कर देते हैं. फाइन, एलईडी का नाम है LED1, क्योंकि इस LED1 का नाम हमें अभी कोड में यूज करना पड़ेगा, दैट्स व्हाई. सो गो टू सिंपली कोड एंड दिस इज द टेक्स्ट पार्ट. यस, कंटिन्यू टू C++ कोड, void setup, then this is the first function void setup, then this is the second function void loop. There is some query. ओके, यस, डाउनलोड कैसे करना है, यस, बता रही हूँ, फिर से बता रही हूँ. ओके, गो टू हेयर, सेंड टू बटन है जो आपका राइट हैंड साइड में अपर कॉर्नर पे. गो टू हेयर सेंड टू एंड देर इज अ ऑप्शन पिक्चर ऑफ योर डिजाइन. ओके, सो यहाँ पर और भी ऑप्शन है, लाइक यदि आपको इलेक्ट्रिकल डिजाइन फाइल यूज करनी है तो वहां पर कर सकते हैं आप. यदि आपको किसी फ्रेंड को इनवाइट करना है, शेयर करना है आपको ये पर्टिकुलर प्रोजेक्ट, तो उसको शेयर भी कर सकते हैं इनवाइट पीपल करके जो लिखा हुआ है. ठीक है, यहाँ पर आप इलेक्ट्रिक डिजाइन फाइल डाउनलोड करके देख सकते हैं, और यहाँ पर आप डायग्राम डाउनलोड कर सकते हैं. फाइन, ओके, सो यहाँ पर हम चलते हैं टेक्स्ट में. अब यहाँ पर मैंने ये फर्स्ट स्टेप हो गया कि यू हैव टू डिजाइन द सर्किट. यू हैव ऑलरेडी डिजाइन द सर्किट. फाइन, नेक्स्ट स्टेप है स्टेप टू, विच इज कॉल्ड एज
the programming or microcontroller programming. So ye jo program hai wahan par bhi wahi likha hua hai, main aapko just yahan par samjha rahi hu. LED int red, मैंने इस प्रोग्राम में एलईडी का नाम रेड दिया हुआ है. वहां पर मैंने एलईडी वन दिया था, नो इश्यूज, मैं उसको भी रेड कर दूंगी, कोई इश्यू नहीं है. अब जिस भी पिन पे मैंने इसे कनेक्ट किया है, सपोज पिन नंबर 12 पे मैंने कनेक्ट किया है, तो यू हैव टू गिव द वैल्यू ऑफ 12 टू दिस एलईडी. ठीक है, वहां पर मैंने 13 पे कनेक्ट किया हुआ है, तो मैं इसको 13 वैल्यू दे दूंगी. देन द फर्स्ट फंक्शन इज वॉइड सेटअप. वॉइड सेटअप फंक्शन जो होता है, अ स्टैंडर्ड आर्डिनो फंक्शन दैट रन्स वन व्हेन द ब्रेडबोर्ड इज पावर ऑन और रीसेट. जब भी आप ब्रेडबोर्ड को पावर ऑन करते हो या फिर रीसेट करते हो, आपको आपके बोर्ड को, आर्डिनो बोर्ड को जब भी आप ऑन करते हो या रीसेट करते हो, तो ये फंक्शन एक ही बार कॉल होता है. अब यदि हम इस पर्टिकुलर केस में देखें तो ये क्या करेगा फंक्शन. इन दिस केस इट सेट्स द पिन मोड ऑफ द रेड पिन टू आउटपुट. रेड पिन जो है, क्योंकि हमने इसे आउटपुट पर कनेक्ट किया हुआ है, तो इसके मोड को वो आउटपुट मोड में डाल दे रहा है, पिन मोड. देन इंडिकेटिंग दैट इट विल बी यूज टू सेंड आउटपुट सिग्नल. ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो पिन मोड है एलईडी का, जिसको हमने रेड नाम दिया हुआ है, उसका आउटपुट मोड सेट हो गया, तो एक ही बार रन करेगा. यदि आपका कुछ इनपुट होगा तो हम इनपुट भी ऐसे ही सेट करेंगे नेक्स्ट फिजिक्स में. ओके, वॉइड लूप. अब वॉइड लूप क्या होता है, ये भी एक आपका फंक्शन ही है, अनदर स्टैंडर्ड आर्डिनो फंक्शन दैट रन्स कंटिन्यूअसली आफ्टर द सेटअप फंक्शन. सेटअप फंक्शन के बाद ये कंटिन्यूअसली रन करेगा. इट कंटेन्स द मेन कोड ऑफ ब्लिंकिंग द एलईडी. यदि आपको एलईडी को ब्लिंक करना है तो आपको यहीं पर कोड करना होगा. ठीक है, अब सबसे पहले आप लोग फर्स्ट लाइन देखेंगे, दैट इज द डिजिटल राइट. अब डिजिटल राइट का मतलब क्या होता है, एंड इसके आपको दिखेंगे कंपोनेंट्स लाइक रेड कॉमा हाई सेट्स द रेड पिन टू अ लॉजिकल हाई स्टेट. ओके, आपने जो रेड पिन यूज किया है, जो कि आपने एज आउटपुट सेट किया, उसको हाई करेगा. इट मीन्स इट विल provide a voltage to LED to turn on. तो LED आपके high पर क्या हो जाएगा, turn on हो जाएगा. फिर थोड़ा सा हम delay करेंगे, like 1000 millisecond का, 1000 millisecond या 1 second के delay के बाद में क्या हो जाएगा, आपका जो LED है वो क्या हो जाएगा, low हो जाएगा. ठीक है, function pauses the execution of the program for 1000 millisecond. ये जो delay function है जो मैंने आपको अभी बताया, वो पॉज हो जाएगा कुछ देर के लिए एंड कीप्स द एलईडी ऑन फॉर 1 second. ओके, और एलईडी को 1 second के लिए ऑन रखेगा, और जो नेक्स्ट फंक्शन है वो 1 second के बाद में इसको ऑफ कर देगा, फिर ऑन होगा, ऑफ, तो ये ब्लिंक होता रहेगा आपका एलईडी. तो दिस इज द सिंपल प्रोजेक्ट. ओके, सो गो हेयर यहाँ पर जो ऑलरेडी लिखा हुआ है मैं आपको वही बता रही हूँ. हमने यहाँ पर कोड देख लिया है, इसी को हम यहाँ पर रीराइट करते हैं. सपोज इंट I have already given the name of LED, LED 1. तो मैं इसको LED 1 से यहाँ denote करूँगी. LED 1 equals to किस पिन पर ये कनेक्ट है, 13 number, तो 13 semicolon. Okay, void setup. So you have to give the name of the LED here, which is LED 1. LED 1. Then output पे आपने कनेक्ट किया है, no issues. Then again go with the void loop function. You have to write just LED 1. And LED 1. Okay, you have to just go with this start simulation. Okay, यहां पर आप लोग easily देख सकते हैं, ये आपका LED जो है blink हो रहा है, दिख रहा है आप लोगों को LED blink होते हुए. Okay, और जैसे सिमुलेशन स्टार्ट होता है, यहाँ पर देखिए कनेक्शन भी आ जाता है, यूएसबी पोर्ट जो है इससे कनेक्ट हो जाता है. यदि मैं स्टॉप करती हूँ तो ये कनेक्शन हट जाता है. ठीक है, अगेन आई एम स्टार्टिंग इट. ओके, तो अगेन आपको यहाँ पर एलईडी ब्लिंक करते हुए देखेगा. देयर इज अ क्वेश्चन, यस, ओके, प्लीज शो. बेटा ये कोड ना आप लोगों को यहाँ पर भी मिल जाएगा, मैं फिर से बता दे रही हूँ, नो इश्यूज, यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगा. फर्स्ट इज ब्लिंकिंग ऑफ द एलईडी. Here, you can easily go with these codes. यहाँ पर सब अवेलेबल है, ब्लिंकिंग और एलईडी, गिटहब पर मेरे. बस आपको ध्यान ये रखना है कि आप जो एलईडी का नाम दे रहे हैं वो एलईडी का नाम आप प्रॉपरली दे. ठीक है, जो नाम चेंज कर रहे हैं और पिन कनेक्शन चेंज कर रहे हैं तो वो नाम और पिन कनेक्शन के साथ जाइए. ओके, मैं फिर से बता दे रही हूँ, कोड यहाँ पर भी है, अगेन टिंकरकैड में फिर से बता रही हूं मैं.
Okay, here this is the code. Stop the simulation. This is the code. Okay. यहां पर कुछ ब्लॉक्स के साथ भी आप जा सकते हो, ब्लॉक्स का ऑप्शन भी होता है. ओके, सो यहाँ पर स्टार्ट देन फॉर एवर सेट बिल्ड इन एलईडी टू हाई, ये आप जो ब्लॉक्स है इनको यूज करके भी कर सकते हैं, बट मुझे ब्लॉक से ज्यादा बेटर लगता है प्रोग्रामिंग करना, तो प्रोग्रामिंग हम लोग इजिली कर सकते हैं. यहाँ पर आप सेट बिल्ड इन एलईडी टू हाई, तो इसको आप यहाँ पर प्लेस कर सकते हैं जैसे कि ऑलरेडी है. ठीक है, इस तरीके से भी कर सकते हैं. उसके बाद में बहुत सारे ऑप्शंस हैं, यहाँ पर ब्लॉक के थ्रू भी जा सकते हैं एंड कोड के थ्रू भी जा सकते हैं. ठीक है, तो मैं कोड के थ्रू पसंद करूंगी जाना. अगेन यहाँ पर अगेन चेंज हो गया कोड. ठीक है, तो इसको हमें अगेन राइट करना पड़ेगा. इंट एलईडी 1 इक्वल्स टू 13 एंड हेयर अगेन एलईडी 1 इक्वल्स टू हाई एंड LED 1 इक्वल्स टू लो. ठीक है, दिस स्टार्ट सिमुलेशन. यदि कोई एरर होगा तो वो हमें दिख जाएगा, नहीं है हमारे कोड में एरर. ठीक है, तो अभी तो ये एक सिंपल प्रोग्राम है. ठीक है, मैंने इसको टेस्ट किया, आपको रन करके भी दिखाया. अभी मुझे इसे डाउनलोड करना है इस पर्टिकुलर डायग्राम को, तो आई एम हेयर सेंड टू. इसको जस्ट आप लोग क्लिक करेंगे, डाउनलोड हो जाएगा, देयर इज नो इशू. ओके, यहाँ पर आप अपने उसको नाम देना चाहते हैं कि सपोज दिस द नेम ऑफ दिस प्रोजेक्ट इज ब्लिंकिंग LED, तो इसको आप नाम भी दे सकते हैं. थोड़ी देर में चेंज हो जाएगा. ओके, यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन है. सपोज आपको यहाँ पे नोट लिखना है कुछ, यू वांट सम नोट फॉर जो भी आपके, सॉरी, यू हैव, वी हैव टू स्टार्ट फर्स्ट स्टॉप फर्स्ट एंड यहाँ पे आप लोग नोट लिख सकते हैं. दिस इज द नोट. सपोज यू वांट टू राइट कि दिस इज एलईडी, आपको लिखना है कि ये एलईडी है, तो लिख दीजिए एलईडी. ओके, तो ऐसे बताने के लिए कि क्या है ये कंपोनेंट, किसी को नहीं पता है, फर्स्ट टाइम में समझ नहीं आ रहा है, तो आप नोट्स भी लिख सकते हैं. आप अंडू भी कर सकते हैं चीजों को, आप डिलीट भी कर सकते हैं. यदि आपको पर्टिकुलर चीज को डिलीट करना है तो जस्ट गो विद दिस, डिलीट कर सकते हैं. काफी सारे ऑप्शन है यहाँ पर यूज कर सकते हैं. ठीक है, तो दिस इज द सिंपलेस्ट प्रोजेक्ट जो मैंने आपको बताया. अब नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट हमारा क्या प्रोजेक्ट है. ये कोड जो कि मैंने टिंकर कैट पे लिखा था वो आपको इस स्क्रीन पे दिख रहा है. स्टेप 3 जो कि हम सिमुलेट कर रहे थे. ओके, अब प्रोजेक्ट मैं आप लोगों को 10 मिनट का या 15 मिनट का टाइम दे रही हूँ. दो है प्रोजेक्ट्स आपके छोटे छोटे करने के लिए. ब्लिंकिंग मल्टीपल एलईडीज ऑन ब्रेडबोर्ड, मल्टीपल एलईडीज को ब्रेडबोर्ड पे करना है, वो कैसे करेंगे कोई मुझे बताएगा कैसे करेंगे. लाइक 2 एलईडीज और उसके बाद में जब 3 एलईडीज को करना है तो चलो सर्किट मैं बता दूंगी. कोड मुझे बता सकता है कोई, एनीवन जो कोड है उसमें चेंज करके मुझे यहाँ चैट में पेस्ट कर सकता है कोई फॉर टू एलईडीज. सबसे पहले फॉर टू एलईडीज 2.1. यस, एलईडी 1 और एलईडी 2 के लिए हम पिन डिसाइड कर लेंगे एंड वो फंक्शन को दो बार कॉल. हाँ, तो वो कोड को थोड़ा सा मॉडिफाई करना है मुझे. चैटबोर्ड में चैट में लिख दो यहाँ पर. और कोई, चलो ये तो उसने ठीक बोला. किसने आंसर दिया था? हाँ, ये आ गया मेरे पास आंसर. एलईडी 1 हाई, एलईडी 1 लो. बेटा ये तो एक ही एलईडी है, बाकी एलईडी किधर गया? एलईडी 1 को 13 पे करेंगे, एलईडी 2 को 14 पे करेंगे. वेरी गुड. यहाँ पर आपको पिन मोड में आपने सिर्फ एलईडी 1 का आउटपुट मोड बताया, एलईडी 2 का आउटपुट मोड भी हमें बताना पड़ेगा. ठीक है, तो यहाँ पर हमें एलईडी 2 लिखना पड़ेगा. मैं बता रही हूँ अभी कोड. उसके बाद में वी हैव टू गो विद दिस वॉइड लूप फंक्शन. वॉइड लूप फंक्शन में जाएंगे हम और वहां पे आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अगेन डिजिटल राइट एलईडी 1 हाई एंड देन डिले फॉर 1000 मिलीसेकंड देन यस. ठीक है, ये जो अभी जिसने कोड लिखा है उसने एलईडी हाई, ठीक है, ओके, ठीक है. यहाँ पर पिन मोड हमको एलईडी 1 और एलईडी 2 के लिए, दोनों के लिए देना पड़ेगा. ठीक है, चलिए देखते हैं. ठीक है, ऐसे यदि हम लोग प्रोजेक्ट 2.2 पर जाएं, दैट इज द ब्लिंक 3 एलईडीज एज फॉलोज, रेड
वन टाइम, ग्रीन टू टाइम्स एंड ऑरेंज फाइव टाइम्स. ये हमें इस तरीके से आपको ब्लिंक करवाना है. अभी तक हम क्या करते हैं, हमारा एलईडी एक ही बार ब्लिंक हो रहा था और ऑफ हो रहा था, ठीक है, ब्लिंक ऐसे चला था. बट अभी हम लोग तीन एलईडी यूज करेंगे, लाइक रेड, ग्रीन और ऑरेंज. ओके, यहाँ पे नया कोड आया कुछ, ठीक है, देखते हैं. ठीक है, हम लोग अभी करके देख रहे हैं, करके देखते हैं ये, ठीक है. देन फाइव जो है, और ऑरेंज जो एलईडी होगा वो फाइव टाइम ब्लिंक करेगा विद द डिले ऑफ 1000, 2000 एंड 500 मिलीसेकंड रिस्पेक्टिवली. ठीक है, तो इसका कोड क्या होगा, इसके कोड्स आपको 2.1 के लिए सर्किट कुछ इस तरीके से बनेगा. जब आपको दो एलईडी लगाना है तो उनको इस तरीके से लगाइए, ठीक है. एक आपने एलईडी ऑलरेडी आपको कनेक्शन पता है, सेकेंड एलईडी लेके आइए, उसको इस तरह से कनेक्ट करिए, कनेक्शन सेम है, बस इसका जो आउटपुट पिन होगा वो आपका डिफरेंट हो जाएगा. आपने पहले 13 और 12 पे कर रहे थे या 12-11 पे कर रहे थे, बस आपको कोड में वो चीज आपको बतानी पड़ेगी, ठीक है. तो प्रोग्रामिंग कैसे करना, हियर इज द प्रोग्राम. इंट एलईडी 1 इक्वल्स टू 12 पर, एलईडी 2 इक्वल्स टू 11 पर. सेटअप फंक्शन में क्या करना है, पिन मोड फॉर एलईडी 1 आउटपुट, पिन मोड फॉर एलईडी 2 अगेन आउटपुट. देन द लूप फंक्शन, लूप फंक्शन में क्या जाना है, डिजिटल राइट एलईडी 1 हाई, then delay for 1000 milliseconds, then digital write LED 1 low, then 1000 milliseconds, फिर LED 2 high, फिर LED 2 low, okay? So इस तरीके से आप जब call करेंगे तो आपका आ जाएगा ये function. यहाँ पे हम लोग इसको देख सकते हैं, ये आप लोग कर लोगे 2.1 में, 2.2 बता दो, 2.2, ठीक है, आप 2.1 easily run कर सकते हैं. इसके जो code है 2.1 और 2.2 के, 2.1 का कोड मैंने यहाँ बता दिया है, 2.2 का आपको मेरे गिटहब पे मिल जाएगा, ठीक है. 2.2 के कोड के लिए चलते हैं हम लोग. यहाँ पर जो मैंने लिखा हुआ है वो तीन एलईडी के लिए लिखा हुआ है, एंड इन दिस पर्टिकुलर प्रोग्राम द एलईडी 1 विल ब्लिंक फॉर वन टाइम, ठीक है. यहाँ पर आपका द फर्स्ट एलईडी इज मेड टू ब्लिंक वन टाइम, ओके, एक ही बार ब्लिंक करेगी. द सेकेंड एलईडी विल ब्लिंक फॉर टू टाइम, यहाँ पर पहले हाई लो, देन अगेन एलईडी हाई लो. ये सेकेंड एलईडी है जिसको मैंने ग्रीन नाम दिया हुआ है, ठीक है, मैंने उसे ग्रीन नाम दिया हुआ है. अभी एलईडी 1 एलईडी 2 नहीं है, मैंने उसको रेड, ग्रीन और ऑरेंज नाम दिया है, ठीक है. यहाँ पर रेड, ग्रीन, ओआरजी, ऑरेंज, ओके. तो यहाँ पर फर्स्ट जो एलईडी है रेड, वो आपका क्या होगा, एक बार ब्लिंक करेगा. सेकेंड वाला जो है वो दो, इट विल ब्लिंक टू टाइम्स, एंड द लास्ट वन विल ब्लिंक थ्री टाइम्स. सो मैंने एक सिंपल फॉर लूप लगा लिया है, यहाँ पर मैंने उसको चेक कर लिया है, कंडीशन लगा दी है, और सिंपली जो मेरे डिजिटल राइट करके जो फंक्शंस थे उनको कॉल कर लिया, दैट्स इट, डिले कर लिया, ठीक है. चलिए इसको बनाते हैं. फाइन, तो क्या करते हैं, इसी को मैं थोड़ा मॉडिफाई कर देती हूँ. मैं यहाँ पे तीन एलईडी यूज कर रही हूँ, this is the second LED, and again, okay, LED, and okay, this is the next LED. Fine. So just change the color, red कर दिया, then we will give it maybe next color. रेड, चलिए ब्लू दे देते हैं इसको. ओके, सो वी आर हैविंग थ्री एलईडीज. अब इसका कनेक्शन करना है, ऑब्वियसली रेजिस्टर्स लगाने पड़ेंगे हमें. देन कनेक्शंस आप लोग साथ में करते जाइए, जो भी बच्चे क्लास में हैं वो यहाँ पर साथ में प्रोजेक्ट्स बनाते जाएंगे. कोड ऑलरेडी अवेलेबल है आपको गिटहब पे, वहां पर देख लीजिए. इनका बस यूनिट रेजिस्टेंस चेंज कर दीजिए 220 ओम्स. ओके, देन सिंपल कनेक्शन विद द नेगेटिव और द ग्राउंड, जस्ट चेंज द कलर टू रेड. और अभी हमें इस कनेक्शन की कोई जरूरत नहीं है, तो हम इस कनेक्शन को हटा भी सकते हैं, नो इश्यूज. ओके,
then connect this, the positive end or the anode side of the LED number 2 or red to the 12th pin. Okay, this is the 12th pin. Just change the color to orange to identify the connections. Go with this one. ओके मैं यहाँ पर कनेक्शन इसलिए कर रही हूँ कि एलईडी जो यहाँ पे कनेक्टेड है वो इस वर्टिकल पूरे की पूरे वर्टिकल में एक जैसा ही करंट आएगा. सो आई एम कनेक्टिंग हेयर. यदि किसी को कंफ्यूजन है तो देख लीजिए फिर से. एंड देन अगेन आई एम कनेक्टिंग दिस एलईडी नंबर 3 टू पिन नंबर 11. ओके सो 13 12 और 11 पे हमने इसे कनेक्ट किया है LEDs को. एंड गो विद दिस कोड. कोड LED नाम भी हम इनके चेंज कर दे रहे हैं. LED 1, देन दिस इज दिस शुड बी LED 2 एंड दिस शुड बी LED 3. ओके द नेम इज नाउ चेंज. कोड मैं कोड राइट नाउ यहीं से ले रही हूँ और बस उसमें चेंज कर दूंगी. फाइन. रेड ग्रीन और ऑरेंज हमने नाम दिया हुआ है इनका तो हम इसको हमें चेंज करना पड़ेगा. लाइक LED 1 LED 2 एंड LED 3. ओके 13 12 और 11 पर कनेक्टेड है कोई इशू नहीं है. देन LED 1 देन LED 2 एंड LED 3. ओके नाउ अगेन यू हैव टू चेंज द कोड हेयर ऑल्सो. LED 1 LED 1. Now this is for LED 2. So you have to give the name of the LED like LED 2. Then again LED 2. Then again LED 2. You can also use a for loop for LED 2 also. क्योंकि हमें इसे दो बार blink करना है. So you can also use the for loop. LED 2. Okay, now for LED 3, instead of this orange, write LED 3 and LED 3. Okay, now just start a simulation. I have a question. Yes, yes. The parameter that we are entering in the digital, right? Like the LED 1 and high. So, jo high or low hai, wo already defined hai? Haan, yes, already defined hai na, tabhi. Yahan par Arduino mein jo bhi. Haan, the Arduino mein jo bhi. Yes. And jo hum code mein 13, 12 aur 11 de rahe hain, wo hamari LEDs ki location hai, jo connection hai, wo Arduino pe depend kar rahi hai. आपको ना लगे कि एक एक नोड में क्यों यूज कर रही हूँ. आप इसको 7 भी दे सकते हैं. नो इश्यूज. 7 पे कनेक्ट कर दिया. चलो भाई ठीक है. अगेन गो विद द कोड. And you have to change the connection for LED number 3 and you have to give it 7. Okay. So again, simulate it. Okay. Now the code is running. Your project is running. So hum jitne baar bhi isko blink karna chahte hain, like jo last wala hai wo aapka 3 time blink ho raha hai, first wala 1 time, middle wala 2 time aur ye 3 times. Theek hai? Yes. Any issues? Yes. Any doubt? No, ma'am. Thank you. Okay. ठीक है. Okay, so stop the simulation. Code is already available here.
गिटहब, ठीक है, गिटहब पे आपका ब्लिंकिंग अ सिंपल एलईडी का भी है, ब्लिंकिंग मल्टीपल एलईडीज का है. अब चलते हैं प्रोजेक्ट नंबर थ्री पर, ठीक है, प्रोजेक्ट नंबर थ्री. प्रोजेक्ट नंबर थ्री हम लोग करते हैं. अब यहाँ पर आप लोगों ने देख लिया है 2.1, मैंने कोड बता दिया है. अब प्रोजेक्ट नंबर थ्री है ऑटोमेटिक नाइट लैम्प, है ना. तो ऑटोमेटिक लाइट लैम्प, पहले तो बात है कि होगा क्या एक्चुअली ऑटोमेटिक. यस, देयर इज क्वेरी. हमने डायरेक्ट 5 वोल्ट क्यों नहीं लिया? 5 वोल्ट मतलब कि यहां पर क्वेश्चन है 5 वोल्ट मतलब कहां पर 5 वोल्ट नहीं लिया? अच्छा, सेकंड जो आप एनोड पे बोल रहे हैं, एनोड को हमने क्योंकि वी हैव टू ब्लिंक दिस एलईडी विद द हेल्प ऑफ आर्डिनो, तो आर्डिनो में ऑलरेडी पावर है. ये आप जो आउटपुट देना चाहते हैं, हम लोग इनको एक कनेक्शन ऑलरेडी मिल चुका है आर्डिनो से, ठीक है. आपने एक तो आपको आपने ग्राउंड दे दिया है, और जो आपका पॉजिटिव है वो आप ऑलरेडी आर्डिनो पे कनेक्ट कर रहे हैं, जहां से आपका पावर ऑलरेडी आ रहा है, ठीक है. पावर आपको ऑलरेडी आर्डिनो से मिल रहा है, और नेक्स्ट को आपने यहाँ पर ग्राउंड करके रखा हुआ है, तो सर्किट कंप्लीट है. आपका आर्डिनो जो है वो इसमें इंटरफेस या बीच में मिडिल का काम कर रहा है, जहां पर आपका सर्किट हो रहा है, ठीक है. दैट्स वाई हमने 5 वोल्ट नहीं दिया. 5 वोल्ट की भी जरूरत पड़ेगी, लाइक हम कोई सेंसर यूज करेंगे या कोई और चीज यूज करेंगे, वहां पर हमें 5 वोल्ट की जरूरत पड़ेगी. क्योंकि जब हम सेंसर की बात करते हैं तो सेंसर में बैटरी होती है, ठीक है. क्योंकि सेंसर यदि सेंस करेगा किसी भी चीज को, तो दे ऑल्सो वॉन्ट सम पावर. वो पावर कहाँ से देंगे? तो वो आर्डिनो का पावर यूज करके ही उन सेंसर्स को पावर दी जाएगी, ठीक है. तो वो पावर कैसे यूज करेंगे वो भी हम यहाँ पर देखते हैं. लाइक प्रोजेक्ट थ्री है आपका ऑटोमेटिक नाइट लैम्प. ऑटोमेटिक नाइट लैम्प का मतलब क्या है कि हम स्मार्ट प्रोजेक्ट की बात करें, स्मार्ट होम की बात करें, तो यदि आपका घर स्मार्ट है और यहाँ पर कोई बाहर आपके जो लाइट होते हैं, ठीक है. यदि हम स्मार्ट सिटी की बात करें, तो आजकल क्या होने लगा है कि चलो स्मार्ट होम की बात कर लेते हैं. इन योर स्मार्ट होम, यदि आपके कोई जो लाइट्स है जो आपके मेन गेट पर लगा हुआ है बाहर की तरफ, ठीक है, तो आपने स्मार्ट लाइट यूज किया है आईओटी प्रोजेक्ट के साथ, उसको देख रहे हैं, तो जैसे ही थोड़ा सा आपका लाइट कम होगा, ठीक है, या लाइट इंटेंसिटी कम होगी, तो आपका जो लाइट है ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा, ठीक है. और जैसे ही मॉर्निंग होगी, जैसे ही लाइट आ जाएगा, सनलाइट आ जाएगा, तो आपका जो ऑटोमेटिक लाइट है, ठीक है, ऑटोमेटिक लाइट है वो क्या हो जाएगा? ऑफ हो जाएगा. तो इसलिए हम इसको बोल रहे हैं ऑटोमेटिक नाइट लैम्प. दिस इज नाइट लैम्प, NIGHT नाइट लैम्प, ओके. सो इसमें कंपोनेंट क्या क्या होंगे, ऑलरेडी लिस्ट दिख रही है आप लोगों को. तो आर्डिनो ऑब्वियसली, ब्रेडबोर्ड पता है, एलईडी, क्योंकि एलईडी से ही आपको पता चलेगा कि यदि यहाँ पर लाइट कम है या उसका लाइट का इंटेंसिटी कम है, तो एलईडी बंद हो जाना चाहिए या ऑफ हो जाना चाहिए. और यदि आपका सनलाइट आ गया है, यदि सनलाइट आ गया है तो एलईडी आपका ऑफ हो जाएगा. और यदि सनलाइट चला गया है, लाइक नाइट आ गई है, नाइट हो गई है, तो आप क्या करोगे? एलईडी को ऑन कर दोगे. नेक्स्ट है आपका रजिस्टर, जो ऑलरेडी हम लोग यूज कर रहे हैं. अब सबसे इंपॉर्टेंट है कि हाउ यू कैन मेजर कि लाइट की इंटेंसिटी क्या है, ठीक है, नाइट है या डे है, उसको कैसे मेजर करोगे लाइट की इंटेंसिटी के लिए. तो यहाँ पर एक सेंसर होता है, फोटो रजिस्टर सेंसर, जो कि होता है रेजिस्टेंस चेंज बेस्ड ऑन द अमाउंट ऑफ द लाइट, ठीक है. तो ये फोटो रजिस्टर सेंसर आप यूज करेंगे, क्योंकि जैसे जैसे लाइट की इंटेंसिटी कम होते जाती है, क्या होते जाता है, लाइट के अकॉर्डिंगली आपका रेजिस्टेंस कम होते जाता है, और उसके अकॉर्डिंगली जो है आपका एलईडी या तो ऑफ हो जाएगा या तो एलईडी ऑन हो जाएगा, ठीक है. तो यहाँ पर सिंपल है, चलते हैं टिंकर कैट पे. सो दिस इज द प्रोजेक्ट. आप इसको सेव कर सकते हैं. सेव कर लिया आपने, इसी पे मैं नेक्स्ट आपको बता दे रही हूँ. यहाँ पे जस्ट आपको कनेक्शन हटाने हैं, एंड वी हैव टू जस्ट यूज वन एलईडी. एक ही एलईडी यूज करेंगे, बाकी एलईडी हम हटा देंगे. सो यू हैव टू जस्ट डिलीट दीज कंपोनेंट्स, ओके, एंड वी हैव टू यूज द फोटो रजिस्टर सेंसर, ओके. सो जस्ट गिव द पावर टू दिस ब्रेडबोर्ड, जो कि 5 वोल्ट का हमें देना है. पॉजिटिव साइड पर दे दीजिए 5 वोल्ट का, ठीक है. इसको कलर चेंज कर लीजिए, यू हैव टू जस्ट गो विद ब्लैक कलर, ओके. बाकी आप लोग देख ही रहे हैं, ऑलरेडी कनेक्शन दिख रहा है आपको. देन हम लोग बात कर रहे थे फोटो रजिस्टर सेंसर की. दिस इज द फोटो रजिस्टर सेंसर. यदि आपको देखना है इस पर्टिकुलर के लिए कि क्या होता है फोटो रजिस्टर, क्या काम करता है,
तो आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, यू हैव टू जस्ट ड्रैग इट हेयर। आप लोगों ने ड्रैग कर लिया इसको यहाँ पर, ठीक है। अब इसके भी दो टर्मिनल हैं, टर्मिनल वन एंड टर्मिनल टू, ठीक है। तो ये जो सेंसर है, अब मुझे बताइए कि व्हाट इज द टाइप ऑफ दिस सेंसर, मे बी इट इज इनपुट और आउटपुट, क्योंकि एलईडी इज द आउटपुट जहां पे हमें दिखेगा कि आपका जो नाइट लैम्प है वो ऑफ है या ऑन है। एलईडी जो आपका सेंसर है वो क्या होगा, इट शुड बी इनपुट, यस यस दृष्टि, ठीक है, इनपुट ही होगा। तो हमें इसे इनपुट साइड पे कनेक्ट करना पड़ेगा, और इनपुट्स कहाँ है आपके, ये ए जीरो से लेके ए फाइव तक आपके इनपुट्स है, तो आपको यहाँ कनेक्ट करना पड़ेगा। बहुत चीज तो आपकी हो गई। उसके बाद ये जो आपका सेंसर है इसको पावर भी चाहिए होगा, तो हमें इसे पावर सप्लाई भी देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो सर्किट है कुछ इस तरीके का दिखेगा जब आप लोग इसको ड्रॉ कर लेंगे, दिस इज द सर्किट, इसी को हम यहाँ पे ड्रॉ करने वाले हैं। यहाँ पर देखिए सर्किट, दिस इज एलईडी, अगेन एलईडी को आप जैसे भी कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है, एलईडी में कुछ नहीं करना है, कनेक्शन है। अब यहाँ पर देखिए ये जो आपका सेंसर है इसमें सबसे पहले आपको एक ग्राउंड देना पड़ेगा, ग्राउंड के साथ में इस एक जो टर्मिनल है उसको ग्राउंड कर दीजिए, एक जो टर्मिनल है उसको क्या करेंगे आप, इनपुट पे कनेक्ट करेंगे, और उसी टर्मिनल को सेम आप वोल्टेज भी दे देंगे, ठीक है, क्योंकि इसके दो ही टर्मिनल है तो हमें दो से ही काम करना पड़ेगा, ठीक है। सो नो इश्यूज, चलते हैं यहाँ पर, ठीक है। अभी वी हैव टू गो विद दिस एंड वी हैव टू कनेक्ट दिस विद द नेगेटिव एंड वी हैव टू चेंज द कलर टू रेड। नेगेटिव के लिए मैं रेड यूज कर रही हूँ ताकि आपको समझ आ जाए कि रेड है। Then we have to just go with the positive, positive just change the color black, positive के लिए we can use a same resistor ताकि आपका जो रजिस्टर है जो आप लोग एक्चुअली में इसको यूज करेंगे तब ज्यादा वोल्टेज मिलने पर ये खराब ना हो जाए, ठीक है। इसको आप रोटेट कर लीजिए, जिस तरीके से आपको लगाना है उस तरीके से आप लोग लगा लीजिए एंड जस्ट गो विद दिस। इसका वी हैव टू चेंज द रेजिस्टेंस ऑफ दिस रजिस्टर 220 एंड ओम, ओके। एंड यू हैव टू कनेक्ट दिस टर्मिनल अगेन टू दी इनपुट ऑफ दिस आर्डिनो, सपोज आई हैव टू कनेक्ट टू A0, ओके, A0 पे मैंने कनेक्ट कर दिया। जस्ट चेंज द कलर, मे बी ब्लू, ओके। एंड अगेन एक अभी काम रह गया है, काम ये है कि हमने जो एलईडी है उसके पॉजिटिव साइड को कनेक्ट नहीं किया है, तो वी हैव टू अगेन कनेक्टेड टू 13, जिस पे भी कनेक्ट करना है, 7 पे कनेक्ट कर सकते हो, यहाँ से लेके आपको सारा मिलेगा, इस पे आप कनेक्ट कर सकते हो, नो इश्यूज, ओके। सो द कनेक्शन इज रेडी नाउ एंड द कोड, ओके, सो गो विद द कोड। तो ये जो कोड था इसको यू हैव टू डिलीट इट, एंड अगेन यहाँ पर कोड अवेलेबल है, मैं बताती हूँ कैसे इसको करना है, एंड दिस कोड इज अवेलेबल हियर GitHub पर, जस्ट कॉपी इट एंड पेस्ट इट, ओके। सो वी हैव टू गिव दिस द नेम ऑफ एलईडी इज एलईडी 1 एंड इट इज कनेक्टेड टू 13 ऑलरेडी, नो इशू, ठीक है। अब नेक्स्ट काम क्या करना है आपको, सीरियल बिगिन। अब ये सीरियल बिगिन है, ये कोड क्यों यूज कर रहे हैं, whenever you want to connect or you want some serial output here with some baud rate, ठीक है, serial begin की आपका जो भी output आएगा जो कि आपको serial monitor पे चाहिए, यहाँ पे ये serial monitor होता है, यहाँ पर आपको output चाहिए कि आपका जो जो भी intensity है या जो temperature है जो यहाँ पर हम लिखना चाहते हैं, like serial.println c, ये जो c का value है, जो भी आपका resistor जो है, sorry, जो आपका sensor जो है जो कि सेंस कर रहा है, उसका वैल्यू आपको देखना है कि कितना सेंस हो रहा है, क्या है इंटेंसिटी लाइट का, तो यहाँ पर प्रिंट होगा। तो दैट्स व्हाई वी आर यूजिंग सीरियल बिगिन 9600, दैट इज द बॉड रेट, इस बॉड रेट से सिग्नल आएगा और यहाँ पर प्रिंट करेगा कि कितना इंटेंसिटी है। देन पिन मोड,
पिन मोड अगेन आपको पिन मोड देना है लाइक एलईडी वन आउटपुट. देन वॉइड लूप में आप क्या देंगे, इंट सी एनालॉग राइट एनालॉग रीड सॉरी एनालॉग रीड. कितना आपको रीड करना है, ए जीरो को रीड करना है. दिस ए जीरो जो वैल्यू आपकी इस सेंसर से आ रही है, सेंसर से आ रही है वो ए जीरो पे जाके रीड हो जाएगी, उसका वैल्यू चला जाएगा सी में. देन वो जो वैल्यू होगा वो हमें यहाँ सीरियल मॉनिटर पे दिखना चाहिए. तो दैट इज एंड सी सी. अब हमें थ्रेशोल्ड सेट करना है कि कितना इंटेंसिटी के बाद आपका लाइट ऑन हो जाना चाहिए. तो हम देख रहे हैं कि यदि 800 हो जाता है, ठीक है, यदि आपका सी का वैल्यू 800 से कम है देन आपका एलईडी ऑफ होना चाहिए, और यदि 800 से ज्यादा है तो हाई होना चाहिए. तो डिपेंड अपॉन दी कंडीशन, इसके लिए थोड़ा आपको आरएनडी करना पड़ेगा, रिसर्च एंड जाके चीजें देखनी पड़ेगी कि कितने वोल्टेज पर या लाइट की कितनी इंटेंसिटी पर ऑटोमेटिकली लाइट ऑन हो जाते हैं. आपको कुछ थोड़ा रिसर्च पेपर थोड़ा देखना पड़ेगा कि एक्चुअली क्या सेट किया जाता है, क्या पैरामीटर्स है, कैसे थ्रेशोल्ड सेट किया जाता है. यहाँ पर तो मैंने अपने हिसाब से सेट कर दिया है, ठीक है. तो वॉइड लूप में क्या होगा, जब भी सी का वैल्यू जो कि आपका रीड हुआ है सेंसर से, ठीक है, उसका वैल्यू 800 से कम है तो आपका एलईडी लो रहेगा, पर यदि 800 से ज्यादा है तो आपका एलईडी हाई हो जाएगा, ठीक है, फाइन. अब इस कोड को हम रन करते हैं, स्टार्ट करते हैं सिमुलेशन. मैम यहाँ पे सीरियल डॉट बिगिन 9600 के लिए है, और ये क्या है? इस पे आपको सीरियल डॉट बिगिन, यहाँ पर जो आपका सीरियल मॉनिटर है, आप लोग देखना चाहते हैं कि क्या वैल्यू आ रही है. देखो ये वैल्यू दिख रही है आपको कि आपका एक्चुअली जो सेंसर रीड कर रहा है, जो सेंसर सेंस करके जो दे रहा है आर्डिनो को वैल्यू कितना है वो देखना चाहते हैं आप. उसके लिए ये पर्टिकुलर फंक्शन, स्टार्टिंग में 9600 क्यों लिया है उसको? बॉड रेट है, बॉड रेट. बॉड रेट इज द नंबर ऑफ सिग्नल्स पर सेकंड जो आ रहे हैं, दैट इज बॉड रेट सेट किया. ओके सर, ठीक है, ओके, हाँ फाइन. तो यहाँ पर आपको दिखेगा. अब हम लोग वापस चलते हैं कोड सर्किट पे. अब ये जो है नाइट है, यदि हम इसको थोड़ा सा करेंगे तो ये ऑफ हो जाना चाहिए. हो गया, यस, गॉट इट. दिस इज द सेंसर, इस पे क्लिक करते हैं तो आपको एक बटन आ जाएगा लाइक दिस विल शो कि दिस इज द सन और आपका जो लाइट है उसका इंटेंसिटी ज्यादा है, और ये जो आपका डॉट शो कर रहा है दिस इज द स्टेट ऑफ नाइट, ठीक है. जैसे ही आप नाइट की तरफ जाएंगे आपका एलईडी ऑन हो जाएगा, ओके, एंड जैसे ही आप सनलाइट बढ़ाएंगे एलईडी ऑफ हो रहा है, फाइन. आप ये चीज यहाँ पर भी देख सकते हैं सीरियल मॉनिटर पर वैल्यू, ठीक है, वैल्यू सीरियल मॉनिटर पे. फिर से मैं इसको थोड़ा सा कम कर दूंगी, थोड़ा सा पोजीशन ऐसा रखना ताकि आपको वैल्यू प्रॉपरली दिखे. अभी मैं इसको ऑफ करती हूँ, ठीक है, आपका वैल्यू यहाँ पर कम हो रहा है, ठीक है, फाइन. तो दिस इज द थर्ड वन, ओके. अब थोड़ा 10 मिनट्स का ब्रेक लेते हैं, इसके बाद में हम प्रोजेक्ट नंबर 4 और प्रोजेक्ट नंबर 5 करेंगे, ठीक है. तो दिस इज द कोड, ऑलरेडी मेरे गिटहब पे अवेलेबल है. एंड जब तक हम लोग 10 मिनट का ब्रेक लेते हैं, उसके लिए आपके लिए एक टास्क है, प्रोजेक्ट नंबर 4, एंड दिस प्रोजेक्ट इज ट्रैफिक लाइट कंट्रोलर, ठीक है. चलो 10-15 मिनट का मैं देती हूँ. अब आप इसको थोड़ा सा बनाने की कोशिश करो कि कैसे बनेगा, उसके बाद 15 मिनट्स के बाद हम लोग मिलते हैं, फाइन. ट्रैफिक लाइट कंट्रोलर, आपको पता है ट्रैफिक लाइट में रेड देन ऑरेंज और ग्रीन लाइट होता है, कैसे उसका चीजें चलती है वो हम लोग देखेंगे. तो ये आप लोग बनाइए, तब तक 15 मिनट के बाद मैं मिलती हूँ, ठीक है. ओके, सो वेलकम बैक स्टूडेंट. तो कुछ हुआ इस प्रोजेक्ट में? हाँ, आई थिंक कोड आप लोगों को यू हैव ऑलरेडी गेट इट फ्रॉम गिटहब, यस और नो? यस मैम. अच्छा, कौन कौन से कंपोनेंट चाहिए होंगे, एनी वन? मैम 3 बल्ब चाहिए होंगे, बाकी ब्रेडबोर्ड और आर्डुइनो और रेजिस्टर्स. ओके, ठीक है, 3 बल्ब चाहिए होंगे ऑब्वियसली. एलईडी हमें, वी नीड 3 एलईडी, वी नीड अ ब्रेडबोर्ड लाइक दिस, एंड वी ऑल्सो नीड ऑब्वियसली. अभी हम यहाँ पे एक ऐसा ट्रैफिक लाइट कंट्रोलर बनाना चाहते हैं लाइक दैट विल सेंस दैट वेदर इट इज अ मॉर्निंग और इट इज अ नाइट. सो वी कैन से देयर इज अ डे और देयर इज अ नाइट. तो डे में जो आपके रेगुलर फॉलो होते हैं लाइट कंट्रोलर या ट्रैफिक लाइट कंट्रोल,
लाइक ग्रीन देन येलो एंड देन रेड, तो वही चीज हम फॉलो करेंगे. बट यदि जब नाइट हो जाती है तो आप लोगों ने देखा होगा कि इतना ट्रैफिक होता नहीं है रोड पर, तो आपके जो लाइट्स होते हैं वो थोड़ी देर के लिए लाइक 5 सेकेंड के लिए ऑफ हो जाते हैं, फिर सारे ऑन हो जाते हैं. लाइक दिस, ऐसा किसी ने देखा है ट्रैफिक लाइट कंट्रोलर में कभी रात में? यस और नो? चलिए, ऐसा होता है नाइट में जब ट्रैफिक लाइट कंट्रोलर को जब वो थोड़ा स्टडी करते हैं, तो नाइट में क्या होता है कोई भी ऐसे फॉलो नहीं होता कि ग्रीन 10 सेकेंड्स के लिए ऑन है या फिर रेड आपका 20 सेकेंड्स के लिए ऑन है लाइक दिस. तो वहां पर क्या होता है आपके तीनों के तीनों लाइट एक साथ ऑन होते हैं, एक साथ ऑफ होते हैं, क्योंकि उनमें कोई अभी कोई कंट्रोलिंग नहीं चल रही है. ठीक है, अभी कोई भी ट्रैफिक नहीं है तो हाँ ब्लिंक करते रहते हैं. राइट, ब्लिंक करते रहते हैं. ठीक है, तो वही चीज हम यहाँ पर ड्रॉ करेंगे. ठीक है, यहाँ पर हम चलेंगे. फाइन, तो वापस चलते हैं अपने सर्किट पर. तो वी नीड 3 LEDs ऑब्वियसली. तो यहाँ पर हम 3 LED यूज कर लेंगे, स्टार्टिंग विथ योर ग्रीन, देन योर राइट ऑरेंज, एंड देन येलो और ऑरेंज, देन आफ्टर दैट अ रेड LED. ओके, LED यहाँ पर, दिस इज द सेकेंड LED. इसका हम कलर चेंज कर देते हैं, येलो दे देते हैं इसको, एंड द थर्ड वन इज इट विल बी रेड. थोड़ा सा कनेक्शन हमें इधर उधर करना पड़ेगा. चलो इसको हम यहाँ पे ले लेते हैं. इट विल इसको हम ग्रीन दे देते हैं, देन दिस शुड बी येलो, एंड द लास्ट शुड बी रेड. ओके, सो ऑलरेडी कनेक्शंस हैं. जो कनेक्शंस नहीं हैं वो हम कनेक्शन कंप्लीट कर लेते हैं. लाइक वी नीड अ रजिस्टर, एंड वी हैव जस्ट प्लेस हियर. ओके, जस्ट चेंज द रेजिस्टेंस. And again, we have to connect this from negative side. Change the color red. And again, we have to connect these LED with the outputs. Okay. So this is already connected with the output. It is 13. So hum isko thoda sa change karke isko 12 pe le aate hain. ताकि एक सिमिलैरिटी रहे, एक सीक्वेंस रहे. एक्चुअली दैट्स व्हाई आई एम आस्किंग. ओके, सो यहां इसको हम कनेक्ट करते हैं 13. जस्ट चेंज द कलर. सपोज आई एम चेंजिंग इट टू ऑरेंज. अगेन, oh sorry, this should be here, not at the this should be at the anode side. Okay, again connect this part of the second LED with the second pin of Arduino, or we can say the 12th pin of 12th output pin of Arduino. Then here, this is the again the third LED, and we have to connect with the 11th pin, 11th output pin of the Arduino, and we have to connect this negative side or the cathode of the third LED. Okay, and we have to change the resistance of the third resistor to 220 ohm.
Okay, now connect again it with the negative side or the round side, go with the red color. Okay, and this is actually completed. All the other components are same, like this is our photo resistor sensor. So all the connections are same because we want the intensity of the light, and according to the intensity of the light, the traffic lights will perform. Maybe they are all off or all on like this at the night, and at the time of the day, they will follow the simple rule of the traffic lights. Okay, so go with the code. ये कोड हमने ऑलरेडी मैंने गिटहब पे दे दिया है, तो गो विद दिस कोड ट्रैफिक लाइट. ओके, we have to check ki humne kya kya naam diye hain, like 13 12 and 11 pe green, yellow and red humne ye naam diya hua hai, so we have to go with these name only, else hame kafi sari jagah pe change karna padega. That's why I'm giving it green, yellow. This is previously it is led 1, now I am writing yellow for the yellow led, and for red I am writing red. Okay. So here's the code. This green is connected to 13. Yes. Yellow is connected at the 12 and red is at 11. Okay. So this IDR is the sensor, this one, and it is connected at the A0. No issues. Connected at. Then void setup. We have to write what are the outputs and what is the input. So we have to write the serial.begin kyunki hame dekhna hai kitna light ka intensity hai, so that output input. Then we have to go with the loop, hai na. So this is the major part. Loop mein aap dekhenge ki at the starting the red will be high, theek hai. Abhi hum aise start karte hain ki red high rahega, fir kuch time ke liye red wait karega, matlab jab tak aap log stop rehte hain signal pe, उसके बाद रेड जो है वो लो हो जाएगा. अब जैसे ही रेड लो होने वाला होगा, आप येलो लाइट नहीं चलने लगती है जब रेड 5 सेकंड बचते हैं कि यू कैन गो फॉर दिस पर्टिकुलर पाथ, तो येलो जो आपका येलो होता है वो हाई हो जाएगा कुछ सेकंड के लिए. हमें इनका थोड़ा सा टाइम जोन बढ़ा देना चाहिए ताकि हमें इजिली समझ आए. मैं इसको 500 मिली सेकेंड कर रही हूँ, इसका मतलब है कि 5 सेकेंड के लिए रेड ऑन रहेगा, फिर उस 5 सेकेंड में भी 1 सेकेंड के लिए येल्लो ऑन रहेगा, फिर येल्लो थोड़े देर के बाद में ऑफ हो जाएगा, ठीक है. 1 सेकंड के बाद ऑफ हो जाएगा, उसके बाद आपका ग्रीन ऑन रहेगा. ग्रीन सपोज हम लोग 2 सेकंड के लिए ऑन रखते हैं, ठीक. देन उसके बाद वो ऑफ हो जाएगा, फिर अगेन जब ग्रीन आपका ऑफ होने वाला होता है तो फिर येल्लो आपका आ जाता है. देन येल्लो के बाद में, देन जैसे ही येल्लो आपका ऑफ होता है या लो होता है, उसके बाद में रेड स्टार्ट हो जाता है, ठीक है. अब ये तो आपका नॉर्मल जो है डे टाइम का है, जो आपके ट्रैफिक रूल्स फॉलो होते हैं, फाइन. अब यहाँ पर हमें चेक करना है इस पर्टिकुलर लूप में कि ऐसा तो नहीं है कि नाइट आ गई है या फिर रात हो गई है. यदि रात हो गई है तो हमें ये जो ट्रैफिक लाइट है जो इनका कंट्रोल चल रहा है इस लूप के अंदर, इसको थोड़ा चेंज करना पड़ेगा. ओके, सो इंट सी जो आपका एनालॉग रीडर है IDR, क्योंकि मैंने इसको A0 को पहले IDR ले लिया है यहाँ पर, ठीक है. A0 मैंने किस में डाला, IDR में. दैट्स वाई यदि आप नहीं डालेंगे आप डायरेक्टली A0 यहाँ पे लिख सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस में हमने A0 ही लिखा था, ठीक है. मैंने इसको IDR नाम दे दिया है तो IDR लिख लिया, नो इशू. देन ये जो वैल्यू है उसको हम यहाँ पर सीरियल मॉनिटर पर राइट करेंगे. फिर यदि ये जो वैल्यू है दिस सी इज लेस देन और इक्वल्स टू 800, इसका मतलब है कि नाइट है. एक नाइट फंक्शन आपको कॉल करना पड़ेगा, और ये जो नाइट फंक्शन है वो क्या बताता है, वो बताएगा कि आपके जो तीनों ही लाइट्स हैं ये रेड येलो और ग्रीन, वो हाई हो जाएंगे, ठीक. फिर उसके बाद में कुछ गैप के बाद में वो लो हो जाएंगे लाइक दिस. ओके, तो चलें इसको सिमुलेट करते हैं. यदि कोई कनेक्शन में प्रॉब्लम नहीं होगी या कोई इशू नहीं होगा तो यहाँ पर इजीली हो जाएगा. अभी हम लोग चलते हैं कोड पर. ये देखो ये नॉर्मल है, देन ग्रीन,
फिर येलो रेड. ओके नॉर्मल फॉलो हो रहा है. यहाँ पे हम देख लेते हैं कि सीरियल इनपुट पे कितना आ रहा है. 800 से कम होगा तो वैल्यू ज्यादा. नाइट कब फॉलो होगा? जब सी का वैल्यू 800 से कम है. अभी डे चल रहा है क्योंकि यहाँ पे देखिए जो वैल्यू आ रहा है सी का, इट इज ग्रेटर देन 800. यस, तो आपके नॉर्मल जो डे वाला रूल्स है वो फॉलो हो रहे हैं. नो इशू. यहाँ पे आप देख सकते हैं सर, वो जो लास्ट टाइम जो डे और नाइट को स्विच करने वाला बटन था वो कहाँ से आया था? ये यहाँ इस पे क्लिक करिए, सेंसर पे क्लिक करेंगे ना तो बेटा आ जाएगा दिस पर. ओके मैम. हाँ, तो यहाँ पर आप इसमें एक्चुअली सिमुलेशन पे यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है. यहाँ पे ये इशू ये होता है कि जो सेंसर्स होते हैं यहाँ पर कई बार ये इशू हो जाता है कि देखिए अभी नाइट में है तो भी वो ऐसे ही वर्क कर रहे, कई बार यहाँ पे प्रॉब्लम हो जाती है. अब नाइट में ये डे जैसा काम कर रहे तो थोड़ा सा सेंसर्स में इशू आता है. थोड़ा सा कोड में आप देखना कि इसको और थोड़ा आप कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं कोड को. ठीक है. ओके ये नाइट में होना चाहिए था, ये डे में हो रहा है, इसमें थोड़ा इशू है. अब इस इशू को रिजोल्व करने के लिए इस वैल्यू को आप चेंज कर सकते हैं. ठीक है, स्टॉप करें पहले इसको. हम थोड़ा हाई करके देखते हैं तो ये इजीली रन करेगा. अभी भी डे टाइम का ही दिखा रहा है आपको जबकि नाइट है. ओके इसमें थोड़ा सा इशू है इस कोड में या फिर इस सेंसर्स के साथ में, या वो जो थ्रेशोल्ड वैल्यू होती है ना यहाँ पर देखिए ये अभी एकदम से 713 हो गया विच इज लेस देन, तो इट विल शो द नाइट. ओके फाइन, ये नाइट का आपका आ गया. देन 830 हो गई तो ये अपना अपने आप थोड़ा सा इसमें थोड़ा इशू आता है यहाँ पर जो वैल्यू प्रिंट होती है. ठीक है, तो इसको थोड़ा सा रिजोल्व करने की कोशिश है. जब आप लोग हार्डवेयर के साथ करेंगे तो ये प्रॉपरली चलेगा, इसमें कोई इशू नहीं है. ओके डे ये भी वैल्यू यहाँ पे अपडेट ही नहीं हुई है जबकि हमने पूरा डे कर दिया है तो इट शुड बी. ओके तो दिस इज द ट्रैफिक लाइट कंट्रोलर, ये इजीली वर्क करेगा आपका नाइट. तो ये सारे ऑन हो गए नाइट में, फिर ऑफ हो जाएंगे अपने आप ही. ओके ठीक है, इज दिस करेक्ट और इज दिस गुड? ओके सो द लास्ट प्रोजेक्ट फॉर टुडेज क्लास इज फायर अलार्म सिस्टम. ओके फायर अलार्म है. अब फायर अलार्म के लिए क्या क्या चाहिए होगा एनीवन? फायर अलार्म सिस्टम. यस फायर डिटेक्टर, एक बल्ब और एक हॉर्न सायरन टाइप, वन एलईडी. ओके एंड फायर अलार्म में आप लोगों ने देखा होगा एक अलार्म भी आपका रहता है, अलार्म ना, हमें अलार्म भी चाहिए ताकि वो ऑन हो, जहाँ पे भी फायर आ जाए तो ऑन हो. अब फायर आप कैसे डिटेक्ट कर सकते हैं? एक तो स्मोक सेंसर आपको चाहिए होगा या गैस सेंसर आप बोल सकते हैं. स्मोक तो नहीं, गैस सेंसर. जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड, जैसे ही यदि फायर होती है तो कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाता है तो उस गैस को डिटेक्ट कर पाए आपका, तो वी वॉन्ट अ गैस सेंसर. एंड अनदर टेम्परेचर डिटेक्टर. यस टेम्परेचर सेंसर. ठीक है, वेरी गुड. तो दिस इज आवर ट्रैफिक लाइट कंट्रोलर एंड फायर डिटेक्शन सिस्टम और फायर अलार्म सिस्टम. ओके तो इसमें कंपोनेंट आर्डिनो, देन ब्रेडबोर्ड, देन एलईडी रेसिस्टर, देन गैस सेंसर जो कि आपको कार्बन डाइऑक्साइड यदि हो रही है ऑब्वियसली भी थोड़ा फायर है तो कार्बन डाइऑक्साइड होगी. उसके बाद में टेम्परेचर, टेम्परेचर भी इंक्रीज होगा. यदि ये इंक्रीज होता है तो आपको एक बजर चाहिए जिसे पाइजो कहते हैं यहाँ पर, अ टाइप ऑफ बजर दैट मेक नॉइज एट डिफरेंट फ्रिक्वेंसी.
ठीक है, तो यहाँ पर बजर आपका रन हो जाएगा. तो यू कैन से कि फायर है एंड यू कैन इजली मेक योर फायर अलार्म सिस्टम. ओके, तो यहाँ पर जो कनेक्शन है मैं इनको हटा रही हूँ. तब तक आप लोग कोड देख सकते हैं फायर अलार्म सिस्टम का. बाकी एलईडीज में हटा रही हूँ एंड वी डोंट नीड दिस सेंसर ऑल्सो, तो ये सेंसर भी हटा रही हूँ. एंड ऑल द कनेक्शंस जो भी हैं ओके. सो वी ओनली नीड एलईडी, एक एलईडी चाहिए. इसका कनेक्शन हम ऑलरेडी यहाँ पर हम लोग इसको कर ही देते हैं कनेक्शन. एक इसका हमने ऑलरेडी ग्राउंड किया हुआ है, नो इशू. ओके, सो वी वांट अ गैस सेंसर एंड टेम्परेचर सेंसर. सो दिस इज द गैस सेंसर. ओके, अब इट इज हैविंग 6 पिन B1 देन H2. सो इसके कनेक्शन कैसे करेंगे वो मैं बता रही हूँ. एंड अगेन वी आर गोइंग विथ टेम्परेचर सेंसर. This is the temperature sensor, TMP36. Okay, so this is your temperature sensor. Okay, so here is the. This is your fire alarm system. So we also need a buzzer, जो हम अभी हम लेने वाले हैं. मैंने LED इसको यहाँ पर भी हम लोग LED प्लेस कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है. मैंने ब्रेडबोर्ड पे लगा दिया, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है. यहाँ पे मैंने इसको ग्राउंड किया और यहाँ पे 6 नंबर के पिन से लगाया. एंड यहाँ पर भी मैंने सेम ही चीज की थी, यहाँ पर भी मैंने इसे ग्राउंड किया है, ठीक है, और 6 नंबर के पिन से या 13 नंबर के पिन से कनेक्ट किया है, कोई इशू नहीं है. जहाँ पे भी आप कनेक्ट करना चाहते हैं, ठीक है, उसमें कोई इशू नहीं है. देन अगेन यू नीड दिस गैस सेंसर. इसको कैसे कनेक्ट करना है, इसके जो 3 आपके पिंस दिख रहे हैं, यू हैव टू कनेक्ट दिस विद द पॉजिटिव वोल्टेज. पॉजिटिव वोल्टेज से कनेक्ट करना है. आप इसका स्पेसिफिकेशन जाके देखेंगे गैस सेंसर का, कौन सा पिन क्या काम करता है, वो मैंने गिटहब पे लिंक डाला हुआ है टाइप्स ऑफ सेंसर करके, वहां पर सारी चीजें मिल जाएगी, वहां पर जाइए. अभी आप ये देख लीजिए कि ये जो 6 पिन होते हैं उसमें से 3 पिन को आपको पॉजिटिव करंट से कनेक्ट करना है. देन आपको 2 जो पिन है वो नेगेटिव में देना है और 1 पिन आप रेजिस्टर के साथ कनेक्ट करिए, ताकि यदि ज्यादा हाई वोल्टेज आता है या ज्यादा हाई करंट आता है तो आपका जो सेंसर है वो खराब ना हो. देन इट इज अ इनपुट सेंसर. तो यू हैव टू कनेक्ट विद दिस पर्टिकुलर विद द A0. A0 से आप कनेक्ट कर देंगे, ठीक है. तो दिस इज द कनेक्शन फॉर गैस सेंसर. देन फॉर द टेम्परेचर सेंसर देर इज 3 वी कैन से पिन. सो फर्स्ट यू हैव टू कनेक्ट 1 पिन विद द पॉजिटिव वोल्टेज, the another pin with the negative voltage and the middle pin with the input, okay, A1. Fine. Now come to the buzzer. Buzzer pe jab aapko connect karna hai, come to the buzzer. So this is the positive. You have to connect this positive side with the Arduino output pin, because the buzzer is the output. Kyunki jab buzzer bajega tabhi hame pata chalega. And the negative side, you should connect this with the negative voltage or the ground voltage, theek hai. तो आप इसको डायरेक्टली यदि ग्राउंड कहीं पिन दिख रहा है तो वहां से भी कनेक्ट कर सकते हैं, एल्स आपने यहाँ पर ग्राउंड से आपने कनेक्शन लेके आए हो तो यहाँ पर आप कनेक्ट कर सकते हो, नो इश्यूज, ठीक है. तो इसका कनेक्शन हम करते हैं. ओके, सो इसको हम सबसे पहले पॉजिटिव में डालते हैं. एंड पॉजिटिव को मैंने यहाँ पर ब्लैक से इंडिकेट किया है, तो आई शुड गो विथ ब्लैक कलर for positive connections. Okay, and for this we have to go with the negative connection. Ek aap log yahan par use kar sakte hain resistor.
just change the resistance of this resistor to 20 ohm. And then again, we have to connect this with the negative. चलिए कोई ना, इसको हम रोटेट करके यूज कर लेंगे, नो इश्यूज. हमें कनेक्शन चाहिए एंड द नेगेटिव शुड बी रेड. ओके, एंड देयर इज अ ग्राउंड. ये जो ग्राउंड है इसको हमें यहाँ पर नेगेटिव में लेके आना है. एंड दिस इज फॉर आर्डिनो, तो इसका कलर हम चेंज कर लेते हैं. दिस शुड बी ब्लू. ओके, एंड कनेक्शन हो गए. देन दिस पिन ऑफ द गैस सेंसर शुड बी कनेक्टेड टू हेयर, वी कैन से A0. A0 से कनेक्ट किया है तो आप भी A0 पर ही जा सकते हैं. ओके, एंड अगेन दिस टेम्परेचर, दिस इज द ग्राउंड. इट इज इंडिकेटिंग दैट इट इज अ ग्राउंड, सो यू हैव टू कनेक्ट दिस विद द ग्राउंड. दिस इज द वी वोल्ट, so you have to connect this with the Arduino input, and this is the power, so you have to give the power. Then power ke liye aap kya karenge, positive, and it should be positive is for black. Here it is already given, positive is for black. Here I had used what, green. So no issues, jaisa bhi hai aapne jo color code rakha hai wahi color code rakhiye, koi problem nahi hai. Then for negative this is red. Okay, and this middle pin go with the input of Arduino. Okay, it should be connected to A1, no issues. And this should be A1. Okay, no problem. And this is blue. Fine. So the connections are ready. Okay, now come to the code part and go with the fire alarm system at the GitHub. The fifth project is the fire alarm, and you have to just copy it and paste it here. Okay, fine. So just see this LED name is LED here. मैं कोड के अकॉर्डिंग चेंज कर रही हूँ क्योंकि वरना मुझे पूरे कोड में चेंज करना पड़ेगा. इससे बेटर है कि मैं कंपोनेंट्स के नाम ही चेंज कर दूँ. LED which is connected to the sixth, जो कि 6 पे कनेक्ट होगी जब मैंने इसको कोड किया होगा, बट यहाँ पर मैंने एलईडी कहाँ कनेक्ट की हुई है, 13 पे. सो आई हैव टू राइट 13. ओके, एंड दिस बजर, वी आल्सो नीड अ बजर, तो हमें बजर भी चाहिए होगा. सो दिस इज द बजर. ओके, सो दिस इज द नेगेटिव, एंड दिस नेगेटिव शुड बी कनेक्टेड टू द ग्राउंड. Change the color, and this positive, this should be connected to the output of the Arduino. Okay, and change the color, it should be blue. Okay, then go to the code part. It is 12, so I am writing here 12, and the name is Piezo, PIEZO. So we have to change the name. Okay,
नाम चेंज कर दिया हमने, देन दिस ए जीरो एंड ए वन, सो वी हैव टू दिस ए जीरो, ए जीरो इज द गैस सेंसर एंड ए वन इज द टेम्परेचर सेंसर. सो ए जीरो इज द गैस सेंसर एंड ए वन इज द टेम्परेचर सेंसर. यस, this is the temperature. They are actually from these three lines, they are calculating the threshold. Threshold calculate कर रहे हैं कि कितना threshold होना चाहिए A1 के through, जो कि A1 आपका है, this A1 is the temperature sensor, ताकि हम एक threshold set कर पाए और उसके accordingly आपका LED जो है या तो red होगा, sorry, या तो high होगा या तो low होगा. अब जो gas sensor है, gas sensor का reading हम A0 से ले रहे हैं, A0 से gas sensor A0 पे connected है, yes, ठीक है. उसके अकॉर्डिंगली यदि आपके जो गैस सेंसर उसका वैल्यू इज ग्रेटर देन और इक्वल्स टू 100 होगा तो आपका जो बजर है वो हाई हो जाएगा, एल्स जो आपका बजर लो हो जाएगा. अब सीरियल जो आपका मॉनिटर है या जो सीरियल आउटपुट है आपको क्या दिखेगा, उस सीरियल आउटपुट पे आप लोग देख सकते हैं टेम्परेचर इन डिग्री, ठीक है. टेम्परेचर जो कि हमने कैलकुलेट किया कितना टेम्परेचर आ रहा है वो आपको टेम्प वेरिएबल में यहाँ पे सेव था, वो यहाँ पर हम लोग प्रिंट करा देंगे, गैस सेंसर की वैल्यू प्रिंट करा देंगे जो कि हमने गैस सेंसर करके एक वेरिएबल है उसमें लिया हुआ है, ठीक है. एंड देन कुछ डिले रखेंगे एक सेकंड का, उसके बाद में ये कोड रन होगा. सो जस्ट रन इट. ओके, सो आई एम जस्ट लुकिंग फॉर द गैस सेंसर का वैल्यू 24 है क्योंकि अभी स्मोक नहीं है वहां पे और जो टेम्परेचर है वो भी 24 है. सो वी हैव टू जस्ट चेंज इट. यदि हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं, ये देखिए एलईडी आपका जो है एलईडी ऑन हो गया जैसे ही टेम्परेचर बढ़ा, यस और नो? ओके, एंड अब स्मोक की बात करते हैं. तो यहाँ पर जैसे आप क्लिक करते हैं ना तो स्मोक आने लगता है, ठीक है, जैसे ही गैस सेंसर पे क्लिक करेंगे. और जब गैस सेंसर पे जब इसके पास आएगा तो ये बजर ऑन होगा, वन मिनट. एंड अब जो आपका वैल्यू है वो आपका वैल्यू 1112 से आके जा ही नहीं रहा है, इंक्रीज नहीं हो रहा है, इसलिए यहाँ पर आपका बजर जो है वो हाई नहीं हो रहा है. यहाँ पे देखिए, इफ गैस सेंसर वैल्यू इज ग्रेटर दैन और इक्वल टू 700 देन द बजर विल बी हाई. ओके, जबकि यहाँ पर आप मॉनिटर पे देख रहे हैं सीरियल मॉनिटर पे इट इज 112. ओके, एंड इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है डिग्री में, तो वो तो ठीक है. तो हमें ये जो है लाइक आपका थ्रेशोल्ड, इसको थोड़ा चेंज करना पड़ेगा ताकि बजर ऑन हो जाए. वी आर सेटिंग इट 100. ओके, ये आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा जब भी आप अपना सिस्टम बनाते हैं. तो यस, नाउ बजर इज हाई, यस और नो? और यदि मैं इसको अब थोड़ा सा स्मोक को थोड़ा दूर लेके जा रही हूँ जब सेंसर से, ये देखिए इसको जस्ट ड्रैग करना है, ठीक है, जस्ट ट्रैक करना है. तो ये फिर से ऑन हो गया, यस, बजर इज हाई नाउ. एंड जैसे हमने स्मोक को थोड़ा दूर किया बजर अपने आप बंद हो गया. फाइन, यू कैन गो विद द कोड. कोड में आप देख सकते हैं, यस, एनी इशू? देखो टेम्परेचर वापस से मैंने हाई कर दिया, एलईडी आपका ऑन हो गया. एंड मैं वापस से इसको लेके जाऊंगी, अभी वैल्यू कम है, वापस से गैस सेंसर पे चलते हैं हम. सॉरी, यस, एलईडी भी जल रहा है और आपका जो है बजर वो भी हाई है. तो जैसे ही गैस सेंसर स्मोक को डिटेक्ट करेगा, सॉरी, जैसे ही जो कार्बन डाइऑक्साइड जनरेट हुआ है बिकॉज ऑफ द फायर, तो ये इसके आसपास जैसे ही आएगा कार्बन डाइऑक्साइड तो आपका जो बजर है वो हाई हो जाएगा. और जैसे हम इस कार्बन डाइऑक्साइड को जो कि गैस सेंसर डिटेक्ट कर रहा है उसको हम थोड़ा सा डिस्टेंस पे लेके जा रहे हैं क्योंकि ये सिमुलेशन है, आपको इसी तरीके से करके देखना पड़ेगा, ठीक है. दिस इज नॉट द रियल वी कैन से सिस्टम, यहाँ पे कोई रियल एनवायरनमेंट नहीं है, तो कैसे हम फायर दिखाएंगे या कैसे करेंगे? वी हैव टू जस्ट गो विद दिस. ओके, यहाँ पे वैल्यू बढ़ेगा थोड़ी देर के बाद, 97 है, जैसे 97 से ज्यादा होगा इट विल हाई द बजर. ओके, then stop the simulation.
Okay, so these are the five projects that we have already done in this class. So यहाँ पर अभी आपको कोई problem है या कुछ चीजें समझ नहीं आई हैं, like जो भी like pins है जो sensors के, या किस पिन पे क्या कनेक्ट करना है, ऑलरेडी यहाँ पर काफी सारी चीजें पता होती है, नहीं है तो यू हैव टू जस्ट सर्च फॉर इट कि हाउ टू कनेक्ट द पर्टिकुलर सेंसर फॉर द टिंकरकैड, कैसे करना है, तो आपको बहुत सारी वीडियोस भी मिल जाएंगे, बहुत इजीली अवेलेबल है इसके कोर्स वीडियो टिंकरकैड के, तो आप जब भी आर्डिनो की प्रोग्रामिंग करना चाहते हैं पहले उसको यहाँ सिमुलेट करिए, उसके बाद आप लोग हार्डवेयर पार्ट पे जाइए, ठीक है। अब मैंने आपको दो प्रोजेक्ट्स दिए हैं, ठीक है, वो आपको प्रोजेक्ट्स कंप्लीट करने हैं, सिंपल प्रोजेक्ट्स हैं, बहुत कुछ ज्यादा साइंस नहीं है इसमें, एंड दीज प्रोजेक्ट्स आर, फर्स्ट इज दी वी हैव ऑलरेडी डन दीज फाइव, ब्लिंकिंग एलईडी, ब्लिंकिंग मल्टीपल एलईडीज, ऑटोमेटिक नाइट लैम्प, ट्रैफिक लाइट कंट्रोलर, फायर अलार्म सिस्टम, देन फॉर टूडेज असाइनमेंट यू हैव टू गो विथ रूम लाइटनिंग सिस्टम एंड स्मार्ट इरीगेशन सिस्टम, ठीक है। अब रूम लाइटनिंग सिस्टम में क्या होता है, आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे मॉल्स में या इस तरीके में होता है, जब भी कोई पर्सन यदि जाता है किसी पर्टिकुलर रूम में, या स्मार्ट जब हम अपने होम की बात करते हैं, यदि पर्सन एंटर होता है रूम में तो लाइट ऑटोमेटिकली ऑन हो जाता है, और यदि पर्सन बाहर जाता है रूम से तो लाइट ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है, ठीक है। तो यू हैव टू जस्ट मेक दिस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट, मैंने आपको लिंक भी दिया हुआ है कि कैसे आपको बनाना है, ठीक है। इसके लिए आपको एक तो मोशन सेंसर चाहिए होगा, यहाँ पे मोशन सेंसर आपको मिल जाएगा टिंकरकैड पे, यू हैव टू जस्ट गो विद दैट सेंसर, क्योंकि कोई आता है तो उसके मोशन को कैप्चर करना है, उसके अकॉर्डिंगली हमें चेंज करना है, लाइट को ऑन या ऑफ करना है। अब सेकंड जो है आपका स्मार्ट इरिगेशन सिस्टम है, इरिगेशन मतलब जब हम स्मार्ट फार्मिंग की बात करते हैं, तो यदि जो आपका सॉइल है, सॉइल का मॉइस्चर देखेंगे हम, यदि उसका मॉइस्चर जो है कंटेंट कम है तो आपका जो मोटर है वो ऑन हो जाएगा, तो यहाँ आपको एक डीसी मोटर की जरूरत होगी, जो आपके आर्डिनो में अवेलेबल है, डीसी मोटर आपको ऑलरेडी अवेलेबल है, बस वो ऑन हो जाएगा, इसका मतलब है कि जब भी आपको इरिगेशन की जरूरत होगी आपके फार्म्स में, मोटर ऑन हो जाएगा और जो भी है पानी चला जाएगा प्लांट्स में, ओके। एंड देन यू ऑल्सो नीड And you also need moisture sensor. This is the moisture sensor you can use. इसको कैसे use करना है, इसके इतने सारे आपको pins दिख रहे हैं, वैसे तो लिखा है power यहाँ पे आना चाहिए, यहाँ पे ground होना चाहिए, यहाँ पे signal मिलेगा आपको, फिर signal ground power, तो ये आप search करेंगे, क्योंकि हर एक sensor के लिए हर एक pin का काम अलग होगा, कनेक्शन अलग होंगे, सो यू हैव टू सर्च इट, ओके। आपको सर्च करना पड़ेगा कहाँ पे क्या आपको प्लेस करना है, तो वो सारी चीजें आपको देखनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये आपके मोबाइल चलाया ना, यस, एनी क्वेश्चन, एनी क्वेरी, ओके, सो दैट्स ऑल फ्रॉम माय साइड, कोई आपको क्वेरी है या कोई डाउट है सो यू कैन आस्क, एंड दीज आर माई कॉन्टेक्ट डिटेल्स, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, गिटहब पर भी मेरा ईमेल एड्रेस और फोन नंबर अवेलेबल है, और लिंक्डइन प्रोफाइल है, जहाँ पर भी आप मैसेज करना चाहते हैं पूछ सकते हैं यदि आपको कोई प्रॉब्लम है तो। यस, एनी क्वेरी,